guys. All of you have worked on functions of management activity, which I have given in the last session. Yes, ma'am. Okay. So, who would like to discuss? Like, we can have only two discussions. So, you can volunteer. Who all wants to, you know, share? So, who would like to take up? I mean, voluntarily, you can take two candidates who wants to, you know, share the activity which they have worked on. May I have the names, please? Kis kis ko karna hai share? Yeah, discuss. Sabke saath panel mein pura. नहीं करना तो भी बोल सकते हैं कि we don't want to do, then we can skip. Shall I pick up name then? Drishti, you want to do? Drishti? Okay. So Drishti don't want to share as she is traveling, so she may not be able to speak, which she has communicated. Who else want to take up? Ritika, you want to take up this? Yes, ma'am. I can. Okay. And Dr. Ujjwal? I am not expert, ma'am. You're not? I am not expert. This purpose. Okay, you're not expert. Okay, no problem. Okay. Anybody else? Gopikesh? Nadeem? This is my first class, ma'am. First class, okay. Then Himani, I'm left with Himani. So then let's have only one then. Okay? Let's have a discussion of one activity which Ritika would explain to you guys, and then we'll see what she has done as an activity for keeping all the functions intact: planning, organizing, staffing, directing, controlling, which we have seen last time. I will give you the, you know, in-depth understanding also today. So, okay. Over to you, Ritika. Yes, ma'am. I am make a project on the online marketing. Okay. And now, there's small online businesses also run by small retailers. Mm-hmm. At Facebook or YouTube, by sharing videos of something they mm-hmm. want to sell. Okay. First, we need a plan, planning. Huh. It's an online business, so no issue for any location. We can do it from our home or any place suitable. The budget should be decided and the business should be decided for what we are going for, to sell what things we sell. Like we are selling a clothes through videos and we are making a channel on YouTube. And we have to plan how to promote the YouTube channel. And from where we are purchasing cloth, like from which wholesale market, and decide the quantity of staff needed for it. And also, if we are going to give the home delivery facility, then we have to decide the best home delivery facility. It's on planning, now organizing. Make a proper YouTube channel
buy a good kind of clothes if we are going for cloth business. Let's start promoting channels with some shorts on YouTube. And what about now? I am going for staffing. We need many workers in it. A person who is a proper video maker and upload the videos perfectly. And if acting, a person who is acting in video must be well trained, who are showing the clothes. And a person take order and attend the customer calls is needed. And a person who pack the parcel and send them to home for home delivery is needed. Then directing. To motivate the staff, we have a give fast and best cloth to customer. Check all the pieces before packing to avoid the defective piece and any complaint of customers. Controlling the work. Work should be checked by the owner and make sure that customers are happy with our service and not have any problem. If some problem or issue, then make another plan for that. Yes, ma'am. Very good, Ritika. Okay, so guys, are you able to relate the functions with the activity which Ritika has explained about the online venture? अच्छा एक एक छोटा सा आप मुझे वो दो व्यू दो रितिका ने तो आई मीन शी हैज एक्सप्लेन वेरी वेल डन रितिका गुड जॉब प्लानिंग ऑर्गेनाइजिंग स्टाफिंग डायरेक्टिंग कंट्रोलिंग इन वर्ड से क्या हमें कुछ समझ में आ रहा है मैंने लास्ट टाइम इसलिए टाइम दिया था आप लोगों को करने के लिए ताकि आप उस अपने एक्टिविटी के स्टेप्स को इसमें अप्लाई कर सको बट एनीवेज इफ यू गाइस हैव नॉट अंडरस्टूड मैं एक्सप्लेन तो आपको करूंगी अभी मैम मैंने भी एक बनाया है प्लानिंग हाँ बताओ मैम मैंने जो बनाया था वो मेरे फील्ड के हिसाब से जो आरबीएस के प्लान प्रोग्राम के लिए ओके ड्यूरिंग कोविड सिचुएशन स्कूल एंड एडब्ल्यूसी आर क्लोज्ड सो आई थिंक हमरा आई मीन टू से हम लोगों का टीम जो सोच रहा है कैसे ये प्लान को एक्टिविटी मैंने मतलब एक्टिव करो और ये जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो पोर्टल रिपोर्ट वो भी एक्टिव करना चाहिए बट स्कूल एंड एडब्ल्यूसी आर क्लोज्ड देन वी विल डिसाइड वी थॉट दैट वी नीड अर्ली इंटरवेंशन एक्चुअली आरबीएसके का जो प्लानिंग है आफ्टर बर्थ 32 डिजीज रिकवर करते हैं तो आफ्टर बर्थ जो बच्चे पैदा होते हैं डिफेक्ट एट बर्थ के लिए मतलब हार्ट का प्रॉब्लम है कंजेनिटल कैटरेक्ट कंजेनिटल डेफनेस और अदर्स डिजीजेस एनी चाइल्ड सफरिंग फ्रॉम एनी डेवलपमेंटल डिले प्रॉब्लम्स डेफिशिएंसी प्रॉब्लम्स ये 32 डिजीज हम लोग कवर करते हैं आरबीएसके की हिसाब से तो ड्यूरिंग कोविड सिचुएशन ये लोग स्कूल एंड एडब्ल्यूसी की विजिट करते हैं बट ड्यूरिंग कोविड सिचुएशन स्कूल क्लोज्ड एडब्ल्यूसी क्लोज्ड देन वी थॉट दैट वी नीड अर्ली इंटरवेंशन तो कैसे ये इंटरवेंशन मैंने इंटरवेंशन करना चाहिए तो वो प्लान हम लोगों ने सोचा जो मैंने एक्चुअली हम लोगों का टीम भी है मैंने भी प्लान किया जो इसी टाइम पे डिलीवरी पॉइंट को अर्ली इंटरवेंशन के लिए हम लोग चूज किया था तो पहले डिलीवरी होता था बट वहाँ पे डिफेक्टेड बर्थ पैदा भी होता है बट वो लोग देखते हैं कभी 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 नहीं देखते है वो चले जाते हैं उसके बाद 3-4 साल 5 साल बाद जब अंगनवाड़ी स्कूल में विजिट करते तब वो बच्चे को मिलता था तो हम लोग सोचा डिलीवरी पॉइंट को हम बहुत ज्यादा ध्यान दे तो वो अच्छे होगा क्योंकि अर्ली इंटरवेंशन वहाँ पे हो जाएगा कुछ डिजीज है हम लोग जैसे कंजेनिटल डेफनेस जो है तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अप टू 5 इयर्स को कॉक्लियर इम्प्लांटेशन के लिए प्लान करता है अबव 5 इयर्स को वो लोग चांस नहीं देते मैंने फ्री ऑफ कॉस्ट जो कॉक्लियर इम्प्लांटेशन होता है नियर अबाउट 7-8 लाख पर इम्प्लीमेंटेशन तो इसी के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया चूज किया
5 years के लिए. After 5 years वो लोग नहीं देते. तो हम लोग सोचा कि हम लोग अर्ली इंटरवेंशन ये डिलीवरी पॉइंट से स्टार्ट किया. तो डिलीवरी पॉइंट हम लोगों ने क्या किया, ऑल जो आरबीएस के डॉक्टर्स है उसी लोगों को ट्रेनिंग किया. ट्रेनिंग करके डिलीवरी पॉइंट फर्स्ट स्क्रीनिंग स्टार्ट किया, जो आफ्टर बर्थ एवरी चाइल्ड ओ आरबीएस के लोगों ने स्क्रीन करते थे हेड टू टो. और उसी टाइम पे वैक्सीनेशन पॉइंट, बेचैनी प्रोग्राम एंड ऑल्सो एचबीएनसी प्रोग्राम, जो होम बेस्ड न्यूबॉर्न केयर, जो क्योंकि कोविड सिचुएशन में डिलीवरी हॉस्पिटल में ज़्यादा नहीं हो रहा है, घर में ज़्यादा हो रहा है, तो इसलिए डिलीवरी होम डिलीवरी भी बढ़ गया. तो इसी के लिए एचबीएनसी भी हम लोगों का जो टीम उसका परफॉर्मेंस भी कंटिन्यू चल रहा है, उसी हिसाब से बच्चे लोगों का स्क्रीनिंग भी हो रहा है. तो यही प्लानिंग ऑल्सो देयर ज्यूरिडिक्शन, वैक्सीनेशन पॉइंट, बीएचएनडी प्रोग्राम, जो जो प्रोग्राम होते थे उसी में इन्वॉल्व कर दिया. ओके ओके. तो अब ये जो आपने ये स्ट्रेटजाइज किया है ये उस हिसाब से ही चल रहा है? यस यस कंटिन्यू, अभी भी कंटिन्यू है. अभी स्कूल ओपन हो गया, एडब्ल्यूसी भी ओपन हो गया, तो अभी थोड़ा उधर रुक के ये स्कूल एडब्ल्यूसी भी कंटिन्यू किया. ओके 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 ओके, वेरी गुड, गुड जॉब डन, वेरी नाइस. ओके, थैंक यू मैम. ओके सो गाइस, वी हैव सीन टू एक्टिविटीज, वन बाय रितिका एंड वन बाय डॉक्टर उज्जवल. Dr. Ujjwal has given a very practical view of what he does in his organization, and Ritika has very nicely, you know, given the explanation about the online venture right from planning to the controlling stage. Okay, now I'll explain you these functions step by step also, so that you know you would have the gist, and we'll also see the importance and some more, you know, good features about a good leader also. Okay, now. Now, planning क्या होती है? See, generally when we talk about planning, planning is a future course of action. What you gonna do? How you gonna do? When you gonna do? उसके क्या budgets होंगे? और उसमें हम लोग कहाँ तक पहुँचना चाहते हैं? मतलब what is my objective? उसी के basis पे मेरा course of action क्या है? मेरा काम क्या है? And उसको मैं कैसे करूंगी, कब करूंगी, किसके थ्रू करूंगी, कौन सी स्ट्रेटेजी होगी, कौन सी टेक्नोलॉजी होगी, ऑल दीज थिंग्स वुड कम अंडर प्लानिंग. तो वंस यू प्लान कि मुझे ये चाहिए, ये करना है, ये रिसोर्सेज हैं, ये सारी चीजें, बजटिंग वगैरह सब डिसाइड होने के बाद, देन वी मूव ऑन टू ऑर्गेनाइजिंग फंक्शन. ऑर्गेनाइजिंग फंक्शन में क्या होता है कि जितने भी रिसोर्सेज हैं हम उनको एक साथ लेके आते हैं, प्रोडक्टिव रिलेशनशिप लेके आते हैं, और एक स्ट्रक्चर खड़ा करते हैं जिसमें हम लोग ये देखते हैं कि कौन कौन सी पोजीशंस होंगी हमारे पास, किस तरह के लोग हमें चाहिए होंगे, कौन क्या काम करेगा, किस तरह की अथॉरिटीज होंगी और किस तरह की रिस्पॉन्सिबिलिटीज होंगी. ठीक है, वो सारी चीजें हमारी ऑर्गेनाइजिंग फंक्शन के आ जाएंगी. फिर उसके बाद हम जैसे हम लोगों ने एक स्ट्रक्चर खड़ा किया या ढांचा खड़ा किया कि हमें मालूम हुआ कि कौन से लोग कब कहाँ कितने किस हिसाब से होने चाहिए, देन वी वुड स्टार्ट स्टाफिंग. स्टाफिंग में क्या होगा कि हम लोग रिक्रूटमेंट्स करना शुरू करेंगे, हम लोग उनको लोगों को लेके आएंगे, उनको राइट जॉब में डालेंगे, देन वी विल स्टार्ट ट्रेनिंग देम. ट्रेनिंग के बाद रेम्यूनरेशन मिलेगा, सैलरी वगैरह, और सैलरी देने के बाद हम जैसे जैसे लोग काम करना शुरू करेंगे उनके परफॉर्मेंसेस को अप्रेजल, परफॉर्मेंस अप्रेजल जिसको बोलते हैं, इवैल्यूएट करेंगे और उनको उसके हिसाब से आउटपुट हम लोग डिसाइड करेंगे, एंड देन फाइनली विल डू दी प्रमोशन ट्रांसफर, जो भी मतलब आउटपुट होगा उनके काम का कि भाई वो कैसा काम कर रहे हैं, उसके बेसिस पे उनको प्रमोशन देना, उनको इंसेंटिव देना, उनके ट्रांसफर्स करना, उनको कुछ न्यू जॉब्स देना या न्यू वर्क एलोकेट करना. सो ऑल दीज थिंग्स वुड कम अंडर स्टाफिंग. सो वंस यू हैव ऑल द पीपल अंडर योर ऑर्गेनाइजेशन एंड दे आर, यू नो, स्टार्ट, दे हैव स्टार्टेड वर्किंग, दे हैव स्टार्टेड टेकिंग केयर ऑफ जॉब, देन यू डायरेक्टिंग देम, आप उनको साथ साथ लाने, काम में लाने के साथ साथ आप उनको गाइड भी करते हो, सुपरवाइज करते हो, मोटिवेट करते हो. और हेलो गाइस, आप म्यूट पे रखो, आप लोग अगर नहीं बोल रहे हो ना तो अपना म्यूट पे रखो. मारिया, यस मैम, सॉरी मैम, आई एम लिटिल बिट लेट. हां, नो प्रॉब्लम, इट्स ओके.
We are only discussing functions only. Okay. Now it would be guys, just put it on mute if you're not speaking. Okay. So that, you know, there would not be any background noise. Then we have directing, wherein, you know, you are supervising, you are motivating them. You are also, you know, communicating the information, the strategies, the policies, the regulations. और अगर कुछ नया हुआ है बिजनेस में वो उसके बारे में बताएंगे, कुछ नेक्स्ट प्लानिंग की बात कर रहे हैं तो बताएंगे. तो मतलब हम साथ साथ कहते हैं ना, गाइड करते जाना, डायरेक्शन देते जाना. दैट वुड ऑल्सो कम आफ्टर स्टार्टिंग. नाउ वंस यू हैव स्टार्टेड डायरेक्टिंग ऑल्सो, उन लोगों ने काम करना भी शुरू कर दिया, परफॉर्मेंस भी इवेल्युएट हो रहे हैं, यू ऑल्सो विल बी, यू नो, कंट्रोलिंग देम. कंट्रोलिंग कैसे, कि भाई जो हमने सोचा था कि ऐसे करेंगे लोग हमारे, ऐसे करेंगे, उनको उसके बदले में इतना पैसा दिया जा रहा है, सैलरी दी जा रही है, क्या वो उनका आउटपुट या उनका काम हमारे ऑब्जेक्टिव के हिसाब से आ रहा है या नहीं, वो हम इवैल्यूएट करेंगे, मेजर करेंगे. जैसे फॉर एग्जांपल आपने आपका आप छोटा सा एग्जांपल देते हैं कि हमने प्लान किया कि हम एक गिलास पानी भरेंगे, फुल ग्लास, विल फिल अ ग्लास ऑफ वाटर दैट टू टू अ टू द फुल वॉल्यूम. तो अब जब कंट्रोलिंग देखते हैं तो हम देखते हैं जब पानी भर रहा है तो देखते हैं फुल हो गया या नहीं हो. अगर फुल से कम है इसका मतलब ऑब्जेक्टिव नहीं मीट किया, बिल्कुल नहीं भरा तो ऑब्जेक्टिव नहीं मीट किया, है ना. तो ऑब्जेक्टिव मीट हुआ या नहीं हुआ वो कैसे पता चला, जब हमारे पास आपका एक स्टैंडर्ड तैयार है, एक पैरामीटर तैयार है कि ये आपका ग्लास पूरा पानी का भरना चाहिए. सो दैट वेज दैट्स योर पैरामीटर फॉर कंट्रोलिंग. सो पैरामीटर विल कम फ्रॉम वेयर, पैरामीटर विल कम फ्रॉम प्लानिंग. बिकॉज प्लानिंग करते वक्त ने आपने डिसाइड किया था कि मेरा काम है एक ग्लास पानी पूरा भरना, वो अगर पूरा भर गया तो कंट्रोलिंग में हम लोग बिल्कुल क्लियर कर चुके हैं. अगर पूरा नहीं भरा, आधा भरा है, 3/4 भरा है, 90% भरा है, इसका मतलब देर इज अ गैप, राइट. इन द सेम मैनर व्हेन यू नो रन एन ऑर्गेनाइजेशन, व्हेन यू इवैल्यूएट एन ऑर्गेनाइजेशन, यू विल सी व्हाट एवर यू हैव प्लान्ड एज एन ऑब्जेक्टिव, इज इट बीन अकॉम्प्लिश्ड और नॉट. And that you will only be able to identify when you have the planning parameters in place. Okay, clear guys? Basics? Yes, ma'am. ठीक है, good. अच्छा, इसके क्या फायदे हैं management के? एक तो हमारा group goals achieve होगा, हमारे resources पूरी तरह से you know utilize होंगे. कैसे? अगर सबको अपना अपना काम पता है, सबको अपने अपने goals पता है, सबको अपना अपना आउटपुट पता है, दैट यू नो इफ आई वुड बी परफॉर्मिंग लाइक दिस आई विल बी गेटिंग दिस. अगर मेरा परफॉर्मेंस इस लेवल का होगा तो मुझे ये इंसेंटिव मिलेंगे, ये प्रमोशन. जब मुझे सब कुछ पहले से डिफाइन मिल रहा है तो डेफिनेटली आपकी जो रिसोर्स होती है ना वो बहुत अच्छे से काम करती है इन ऑर्डर टू मीट द डिफाइंड ऑब्जेक्टिव, ठीक है ना. अगर आप अच्छा, फिर जब डिफाइंड ऑब्जेक्टिव को मीट करने के लिए सभी रिसोर्सेज आपस में काम कर रहे हैं, हिसाब से काम कर रहे हैं, एज पर दी गाइडलाइंस काम कर रहे हैं, तो ऑब्वियसली उन रिसोर्सेज का ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन हो रहा है. ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन हो रहा है, सबको अपना अपना काम मालूम है, कोई डुप्लीकेसी ऑफ वर्क नहीं हो रहा, कोई वेस्टेज ऑफ टाइम नहीं हो रही, कोई वेस्टेज ऑफ एफर्ट्स नहीं हो रहे, सब अपने रिसोर्सेज जो है वो प्रॉपरली यूटिलाइज हो रहे हैं. इसका मतलब आपकी ओवरऑल कॉस्ट भी रिड्यूस होगी. क्यों? क्योंकि आपके जो एम्प्लॉयज हैं या आपके ऑर्गेनाइजेशन का जो पार्ट है, रिसोर्सेज हैं, वो इतना अच्छे से काम कर रहे हैं, इनोवेटिव आइडियाज के साथ काम कर रहे हैं, यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेस हो रहा है, कहीं से कोई डुप्लीकेसी ऑफ काम नहीं हो रहा, तो ऑब्वियसली आपके यहाँ पे वेस्टेज, आपके यहाँ पर रिसोर्स का यू नो टाइम वेस्ट होना या आइडल रिसोर्सेज, वो सब चीजें नहीं है, जिसकी वजह से ओवरऑल जो आपकी कॉस्ट ऑफ ऑपरेशन है यानी ऑर्गेनाइजेशन को चलाने की कॉस्ट है वो कम हो जाएगी. ठीक है, कम कैसे हो जाएगी, कोई एग्जाम्पल देगा मुझे? Anyone would like to give an example here? इतनी अच्छी स्ट्रेंथ है तुम लोग की आज क्लास में, एंड देन आप एक एग्जाम्पल नहीं आएगा छोटा सा क्या? हेलो मैम. Yeah, tell me. It means if we are
what the interest maybe. Hello. Hmm. Yeah, speak up, speak up. I'm listening. Yes, ma'am. Means if we have financially, if we have given in input and output, the output may be, can be highly. Hmm. Think, guys, think. You guys are mature people, professionals. Think. अगर आपका management सही है, तो आपकी cost कैसे कम हो रही है? अच्छी means if we have selected a proper job by their own means example if I have given some glucose strip to the sister staff, so if the staff can be responsible nicely, then the waste of the strip can be reduced. Okay. That is, if we have suggest in a proper job, means if I have given the strips to the untrained staff, and if I have given to the strip to the trained staff, the outcome will be different. So I have to select the trained staff. Like this, if we have directing the selection of the job in a proper way, means if it can reduce the wages also, the outcome may be improved. Okay, that's fine, that's good. Yes, so what she's trying to say is that, like, I mean, if the resources are properly trained and the resources understand their job, the responsibility properly, and if we allocate them in the organization as per the skills, as per the training, as per the know-how, as per the capabilities, as per the qualifications, as per the skill set, then definitely, you know, they would do their job properly. Correct. So once they will do the job properly, there would not be any wastage. There would not be any, you know, extra salary that you'll be paying. They will not be a idle staff also. And obviously, ये सब नहीं होगा, आपकी cost overall कम हो जाएगी. ठीक है? क्योंकि new तरीके time पर आपको बहुत ज़्यादा trainings भी देनी पड़ती हैं, additional आपको development programs कराने पड़ते हैं, कुछ महीनों की salary आपको ऐसे ही देनी पड़ती है जब तक आपका staff, you know, working वर्किंग जोन में नहीं आता. तो ये सारी चीजें हमारी नहीं होंगी अगर आपके पास प्रॉपर मैनेजमेंट है. ठीक है. एस्टैब्लिशेस इक्विलिब्रियम, दैट मींस व्हेन यू नो कीप ऑन एनालाइजिंग मार्केट्स, जहाँ पे आपको डिमांड सप्लाई के बारे में अच्छी नॉलेज है, आप एनवायरमेंट को यू नो समझ के चल रहे हो, और आपके ऑर्गेनाइजेशन में आपस में बहुत कोऑर्डिनेशन है, तो डेफिनेटली डिमांड और सप्लाई के बीच में आप जो कहते हैं ना कि प्राइस जो है डिमांड सप्लाई पे डिपेंड करता है, तो ऑर्गेनाइजेशन को भी चेंजिंग डिमांड के हिसाब से चेंज होना पड़ता है. भाई अगर डिमांड मार्केट में बढ़ रही है, आपकी प्रोडक्शन बढ़ लीजिए, डिमांड नहीं है मार्केट पर, आपने ज्यादा प्रोडक्शन कर दी तो भी आपका स्टॉक खराब हो जाएगा, है ना, इट विल बी अ ह्यूज लॉस फॉर यू. तो सर्वाइवल के लिए, ग्रोथ के लिए एक इक्विलिब्रियम मेंटेन करना जरूरी है. वो तभी हो सकता है जब आपके पास एक अच्छी मैनेजमेंट है. ठीक है. एंड आपकी सोसाइटी के लिए भी, सोसाइटी की प्रॉस्पेरिटी के लिए भी जो है ये मैनेजमेंट आपको हेल्प करती है. ओके. जैसे कि आपका प्रोडक्शन प्रॉपर हो, लोगों को सही प्राइसेस पे प्रोडक्ट्स मिले, क्वालिटी में कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं हो, टाइमली उनको आपके जो उनकी जरूरतें हैं वो पूरी हो, है ना, जो और ऐसे प्रोडक्ट्स बनाना जो आपकी और सोसाइटी के लिए बेनिफिशियल भी हो. सो ऑल दीज थिंग्स वुड कम अंडर द इम्पोर्टेंस ऑफ मैनेजमेंट. ओके. नाउ वी हैव 14 प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट, जो कि हेनरी फ्योरल के मैनेजमेंट के प्रिंसिपल्स हैं. ठीक है.
एंड गाइज दिस इज वेरी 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 इंपॉर्टेंट, मेक अ नोट ऑफ इट. इसमें से आपको क्वेश्चन मिलेंगे ही मिलेंगे. और वैसे भी जब भी आप मैनेजमेंट पढ़ते हैं आपको हेनरी फ्योर के प्रिंसिपल हमेशा ही आने चाहिए. ठीक है, वंस यू से दैट यू हैव ऑलरेडी स्टार्टेड मैनेजमेंट मीन्स हेनरी फ्योर के प्रिंसिपल आपको आते ही हैं. ठीक है, ओके गाइज. यस मैम. ओके, सो 14 प्रिंसिपल्स हैं हेनरी फ्योल की. हेनरी फ्योल ने काम मतलब अपने प्रिंसिपल्स दिए ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर, सो दैट ऑर्गेनाइजेशन हैज स्टार्टेड फॉलोइंग दीज प्रिंसिपल्स फॉर इफेक्टिव मैनेजमेंट. ठीक है, अच्छा सबसे पहले बात करते हैं हम, वी हैव डिविजन ऑफ लेबर. सो हेनरी फ्योल सेड कि एवरीबॉडी इज नॉट इफेक्टिव और एफिशिएंट इन एवरी जॉब. ठीक है, सब लोग सभी काम में एक्सपर्ट नहीं हो सकते. मे बी आई एम गुड, आई कैन बी गुड एट टीचिंग बट आई मे नॉट बी गुड एट स्विमिंग, आई मे नॉट बी गुड एट ऑपरेशंस, आई मे नॉट बी गुड एट फाइनेंसेस, और इफ आई एम गुड एट फाइनेंसेस फाइनेंशियल मैनेजमेंट आई मे नॉट बी गुड एट पीपल मैनेजमेंट, इफ आई एम गुड एट पीपल मैनेजमेंट आई मे नॉट बी गुड एट प्लानिंग, आई मे नॉट बी गुड एट क्रिएटिंग बजट्स, आई मे नॉट बी गुड एट यू नो स्पीकिंग टू कस्टमर्स. ठीक है, तो हाँ हेनरी फ्योल ने बोला कि काम को ना डिवाइड करो बेसिस द एक्सपर्टीज ऑफ अ पर्सन, राइट. या वो बोले कि काम को पहले काम को डिफाइन कर दो कि ये काम है, मार्केटिंग का काम है, एचआर का काम है, या फाइनेंस का काम है, या एचआर में रिक्रूटमेंट का काम है, या एचआर में पेरोल मैनेजमेंट है, या सैलरी मैनेजमेंट है, या डिस्प्यूट मैनेजमेंट का काम है. सो दैट जो इंसान उस जॉब को लेने जाएगा या उस जॉब में अप्लाई करेगा तो उसके स्किल सेट और ट्रेड्स के हिसाब से आप उसको काम दोगे. ठीक है, ठीक है. सो सबको नहीं दे सकते हम काम सेम, लेकिन सबको उनके ट्रेड्स के हिसाब से, उनके एक्सपीरियंस के हिसाब से, उनके एक्सपर्टीज के हिसाब से आप काम दोगे. तो काम को अगर जब हम डिवाइड करेंगे तो इससे एक तो काम की स्पीड, एक्यूरेसी, परफॉर्मेंस, ये सारी एफिशिएंसी, ये सब मेंटेन रहेगी. ठीक है, ओके गाइस. यस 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 मैम. ऑब्वियसली ना दिस इज वेरी ऑब्वियस, राइट. पर पहले क्या था, ये फ्योल के प्रिंसिपल क्यों आए थे, क्योंकि जब पहले क्या होता था ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर प्रॉपर मैनेजमेंट नहीं मिलती थी, एक ही लोग सारा सब मैनेज कर रहे होंगे या समझ में नहीं आता था कि कैसे सक्सेसफुल होंगे, किस तरह से हमें अपनी ऑर्गेनाइजेशन को आगे बढ़ाना है. और पहले जनरली आपको छोटी छोटी ऑर्गेनाइजेशन करती थी. अब जैसे जैसे स्केल बढ़ेगा, जैसे जैसे स्ट्रेंथ बढ़ेगी, जैसे जैसे लोग आएंगे हमारी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, हम या हमारे प्लान्स बढ़ेंगे या हम एक्सपैंड करेंगे या हमारी ग्रोथ होगी बिजनेस की, ऑब्वियसली वी नीड टू हैव अ सिस्टमैटिक अप्रोच टुवर्ड्स माई बिजनेस, टुवर्ड्स माई पीपल, टुवर्ड्स दी ऑर्गेनाइजेशन गोल्स. So Henry Fayol has come up with the principle that if we follow these principles of management, then it would lead to effective management, and therefore we would be able to meet the objectives of the organization, and then we can become a successful organization. ठीक है, next है parity of authority and responsibility. Any idea about this, guys? Any idea? Yes, no, whatever. कम से कम नो ही बोल दो, नहीं यस नहीं बोलना. तो नहीं है मैडम, नहीं है. हाँ ठीक है, गुड. ओके, पैरिटी ऑफ अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी. नाउ पैरिटी ऑफ अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी का जो प्रिंसिपल है उसमें हेनरी फ्योल ने बोला था कि भाई जब आप किसी को रिस्पॉन्सिबिलिटी देते हो ना तो उसकी उसके साथ उसको अथॉरिटी भी दो. एग्जाम्पल जैसे फॉर एग्जाम्पल आई एम टेकिंग योर क्लास एंड आई एम रिस्पॉन्सिबल टू टेक दिस क्लास. Now, if any of the student is creating any sort of disturbance, then I have a full authority to ask him or her to leave the class, or maybe to behave properly, or maybe to, you know, to change the approach, right? So I have the authority also. Now, if I don't have the authority, I would only have the responsibility. I may not be able to perform efficiently. So jobs में भी ऐसा हेनरी फ्योल ने बोला कि भाई आप जब काम की जिम्मेदारी देते हो तो अगर उसके साथ कोई टीम मैनेज करवा रहे हो या टीम दे रखी है या तो टीम को कंट्रोल करने के लिए, टीम को समझाने के लिए, टीम को प्रॉपर उन टीम से काम करवाने के लिए उनको अथॉरिटी भी दो उस पर्सन को. ठीक है,
बोले कि इट शुड गो हैंड इन हैंड, ऐसा नहीं आपने, क्योंकि अगर आप सिर्फ रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दोगे, अब वो उसकी टीम नहीं काम कर रही, वो एक्शन नहीं ले सकता, और सिर्फ अथॉरिटी दे दोगे तो रिस्पॉन्सिबिलिटी अगर नहीं है, अथॉरिटी ज्यादा है तो बस डंडा ही डंडा चल रहा है, काम की जिम्मेदारी की कोई टेंशन नहीं है, क्योंकि जब काम की जिम्मेदारी की टेंशन भी होगी तो आप लोगों से सिर्फ वही वही डंडा चलाओगे या वही वही कंट्रोल करोगे जहां आपको लग रहा है कि गैप्स आने लगे हैं, बट अदरवाइज आप बहुत कोशिश करोगे कि लोग अपना काम टाइमली रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ सब कर ले, ताकि जो मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है इन ऑर्डर टू गेट जॉब डन बाय अदर्स वो भी पूरी हो सके. सो हेनरी फियोल हैज कम अप विद द प्रिंसिपल ऑफ पैरिटी ऑफ अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी. अंडरस्टूड? Yes. Okay. Next, उसके बाद बोला गया कि principle of one boss. अब क्या हुआ, हेनरी फियोल ने देखा कि भाई यहाँ पे ना लोगों में बड़ी आपस में क्योस है, लोगों में आपस में बड़ा एग्रेशन है, और टास्क में बहुत ज्यादा ना डुप्लीकेसी होती है, कोई कोई एक काम दो बार कर रहा है, कोई एक काम बिल्कुल नहीं कर रहा, और कई बार ऐसा हो रहा है कि जिसे जो काम प्रायोरिटी पे कर देना चाहिए वो नहीं हो रहा, और जो काम प्रायोरिटी पे नहीं होना चाहिए उसको पहले कर रहे हैं. तो जब लोगों से पूछा गया ऐसा क्यों कर रहे हो तुम लोग, तो लोगों ने बोला कि भाई मेरे ये वाले बॉस ने मुझे ये बोला, ये वाले बॉस ने ये बोला. देन हेनरी फियोल हैज कम अप विद अ क्लियर कट प्रिंसिपल कि एक ही बॉस होना चाहिए जिससे आपको डायरेक्शन या ऑर्डर्स आने चाहिए. सो अ सबॉर्डिनेट शुड रिसीव ऑर्डर्स एंड बी अकाउंटेबल टू वन एंड ओनली वन बॉस एट अ टाइम. मल्टीपल बॉसेस एक टाइम पर चलने से काम गड़बड़ाएगा, ठीक है? There will be a delay in the works, there will be duplicacy of work, there will be problems, there will be non-performance, और आपकी जो जो आपकी टीम है, जो आपकी सबॉर्डिनेट्स है, वो भी पॉजिटिव नहीं रहेंगे इस बारे में, ठीक है? Yes, ma'am. सर आपका वन बॉस रहेगा, प्रिंसिपल ऑफ वन बॉस, वहीं से डायरेक्शन आ रही है, वहीं से इंफॉर्मेशन आ रही है, और आप भी रिपोर्ट उन्हीं को कर रहे हो, तो एक हार्मोनियस रिलेशनशिप भी बना रहता है बिटवीन द बॉस एंड द सबॉर्डिनेट. ओके, क्लियर? यस मैम. ओके. नेक्स्ट इज यूनिटी ऑफ डायरेक्शन. अच्छा, उसके बाद फियोल ने क्या बोला कि वन हेड वन प्लान, विच मीन्स दैट देयर शुड बी वन प्लान फॉर अ ग्रुप ऑफ एक्टिविटीज हैविंग देयर सिमिलर ऑब्जेक्टिव्स. बोला कि जो रिलेटेड डिपार्टमेंट के लोग हैं, जैसे फाइनेंस वाले लोगों को फाइनेंस में डाल दो, एचआर वाले लोगों को एचआर में डाल दो, मार्केटिंग वाले लोगों को मार्केटिंग में डाल दो, और उनका एक ही पूरे ग्रुप का एक प्लान होना चाहिए जिसपे पूरा पूरा ग्रुप काम कर रहा है, रादर देन अपने अपने हिसाब से ग्रुप्स बना के काम कर लेना, फिर उसके बाद कहीं से भी कोई भी डायरेक्शन डालना उसको एक्सेप्ट कर लेना. दैट वुड ऑल्सो क्रिएट टू लीड टू लॉट ऑफ क्योस इन द ऑर्गेनाइजेशन. लोग काम ही नहीं करेंगे, एफिशिएंसी और इफेक्टिवनेस की तो बात ही दूर है. क्यों? लोग एक दूसरे के ऊपर थोप देंगे और कंफ्यूजन रहेगी लोगों में, मोटिवेटेड नहीं रहेंगे. तो ये सारी चीजों का सोल्यूशन दिया फियोल ने, सेइंग दैट देयर शुड बी अ यूनिटी ऑफ डायरेक्शन एंड वन हैव वन प्लान शुड बी एलोकेटेड टू वन ग्रुप विच विल हैव अ सिमिलर सॉर्ट ऑफ एक्टिविटीज टू अचीव वन पर्टिकुलर गोल. ठीक है, यहाँ पे कॉमन गोल हो जाएगा सबका, कि सब आराम से उस चीज के ऊपर काम करेंगे. क्लियर? यस. अच्छा, अब एक ना डिफरेंस भी आ जाता है कई बार, यूनिटी ऑफ कमांड और यूनिटी ऑफ डायरेक्शन का डिफरेंस. यूनिटी ऑफ कमांड में क्या होता है कि सबॉर्डिनेट शुड रिसीव ऑर्डर्स एंड इंस्ट्रक्शंस फ्रॉम वन बॉस, और यूनिटी ऑफ डायरेक्शन में जैसे मैंने बताया कि एक ग्रुप के ऊपर एक हेड होना चाहिए और वही आपको आपका ग्रुप एक्टिविटी प्रोवाइड करेगा. ठीक है, यूनिटी ऑफ कमांड में हम बात कर रहे हैं लोगों की, पर्सोनल की, ठीक है, लोगों की फंक्शनिंग की. यहाँ यूनिटी ऑफ डायरेक्शन में बात कर रहे हैं डिपार्टमेंट्स की फंक्शनिंग की, ऑर्गेनाइजेशन एज अ होल की फंक्शनिंग. देन यूनिट ऑफ कमांड में आपको रिस्पॉन्सिबिलिटीज जो है हर सबॉर्डिनेट की फिक्स करनी पड़ेगी, लेकिन यूनिटी ऑफ डायरेक्शन में आपको ऑर्गेनाइजेशन की रिस्पॉन्सिबिलिटी एज अ ऑब्जेक्टिव क्या है, एज अ डिपार्टमेंट क्या ऑब्जेक्टिव है, वो फिक्स करना पड़ेगा. फिर यूनिटी का वार्ड ऑफ कमांड के होने से क्या फायदा होता है, भाई
आपको आपके कॉन्फ्लिक्ट्स अवॉइड होते हैं, कंफ्यूजन नहीं होती, और यूनिटी ऑफ डायरेक्शन में भी इट अवॉइड्स डुप्लीकेशन ऑफ एफर्ट्स एंड वेस्टेज ऑफ रिसोर्सेज. क्यों? क्योंकि एक पर्टिकुलर डिपार्टमेंट अपने ग्रुप होल पे काम कर रहा है. फिर यूनिटी ऑफ कमांड में बेटर सुपीरियर सबॉर्डिनेट रिलेशनशिप रहता है, और यूनिटी ऑफ कमांड में ओवरऑल ऑर्गेनाइजेशन की जो फंक्शनिंग है या डिपार्टमेंट की फंक्शनिंग है वो स्मूथन होती है. ठीक है, ये काफी इंपॉर्टेंट डिफरेंस है यूनिटी ऑफ कमांड एंड यूनिटी ऑफ डायरेक्शन, और ये आपके फ्यूचर पर्सपेक्टिव से भी बहुत इंपॉर्टेंट है. एग्जाम के लिए तो है ही है इंपॉर्टेंट टॉपिक, लेकिन फ्यूचर पर्सपेक्टिव. गाइस, यू रीड वंस, एक बार पढ़ना चाहते हो, सेल्फ रीड, मे बी 2 मिनट्स, इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, या फिर आगे बढ़े? इंपॉर्टेंट है तो ठीक है, टेक 2 मिनट्स, 2 मिनट्स, 3 मिनट्स और 4-5 मिनट्स इफ यू वांट. 5 मिनट से ज्यादा नहीं, 5 मिनट देती हूँ मैं आपको, ये इसको पढ़ लो यूनिटी ऑफ कमांड डायरेक्शन. ओके थरली, ओके, उसको समझ के. सो आई विल कनेक्ट इन 5 मिनट्स.
Okay, done, guys. Yeah. Yes, ma'am. Any question? No, ma'am. Okay. It's clear. Good. So next is equity. So next principle which you know Fionn has given saying ki jitne bhi log hain organization mein jo kaam kar rahe hain we should give a equal treatment to everyone basis the integrity basis the you know the respect the you know importance and everything there should not be any you know discrimination basis the respect to age like your with respective of caste sex religion relation इन सब बेसिस पे फियोन ने बोला कि अगर आपको ऑर्गेनाइजेशन को सक्सेसफुल बनाना है अगर आपको आपके जो भी आपके बिजनेस के प्लान्स हैं उसको मीट करना है अगर आपको सरवाइव करना है मार्केट के अंदर देन द ट्रीटमेंट दैट यू शुड गिव टू योर पीपल शुड बी फेयर एंड इक्वल ओके बोले कि आप उनको काम के हिसाब से कंट्रोल करो आप उनको उनकी एक्टिविटीज के हिसाब से कंट्रोल करो आप उनके टास्क के हिसाब से कंट्रोल करो बट यू शुड नेवर गिव एनी रॉन्ग ट्रीटमेंट टू एनीबडी बेसिस दीज फैक्टर्स लाइक जेंडर और मे बी कास्ट और रिलीजन बिकॉज पहले ऐसी चीजों की प्रॉब्लम्स की वजह से भी लोग ऑर्गेनाइजेशन को छोड़ जाते थे कुछ ट्रेंड रिसोर्सेज भी ऑर्गेनाइजेशन छोड़ जाते थे एंड लोगों में हार्मनी नहीं होती थी लोगों में ही पहले ही उनमें यू नो कास्ट सिस्टम के डिस्क्रिमिनेशन की वजह से लोग कोऑर्डिनेटेड नहीं रहते थे सो हेनरी हैज कम अप विद दिस सॉर्ट ऑफ प्रिंसिपल सो दैट यू रन योर ऑर्गेनाइजेशन स्मूथली ठीक है देन द नेक्स्ट प्रिंसिपल व्हिच हेनरी फियोन हैज कम अप इज ऑर्डर सो ही सेज कि सभी चीजों के लिए ना एक सिस्टमैटिक अरेंजमेंट होना चाहिए लोगों के लिए एक डिपार्टमेंट्स अलग अलग बने होने चाहिए पता होना चाहिए कि फाइनेंस से रिलेटेड लोग फाइनेंस डिपार्टमेंट में बैठेंगे एचआर से जुड़े हुए लोग एचआर में बैठेंगे मार्केटिंग से जुड़े हुए लोग मार्केटिंग डिपार्टमेंट में बैठेंगे राइट एंड सेम गोज विद यू नो अदर रिसोर्सेज ऑल्सो अपार्ट फ्रॉम पीपल जो आपके फाइल्स हैं या आपके सिस्टम्स हैं या आपके यू नो स्टॉक है सबके लिए एक प्रॉपर ऑर्डर प्रॉपर प्लेस होनी चाहिए और उसी के हिसाब से आप अपना ऑर्डर मैनेजमेंट करें ऑर्डर मैनेजमेंट का मतलब ये नहीं कि ऑर्डर देना ऑर्डर मैनेजमेंट का मतलब है जैसे अगर आपकी बुक्स के लिए एक शेल्फ बना हुआ है तो शेल्फ में ही बुक्स मिले आपको ठीक है जैसे हम अपने क्लोथ्स अपने वार्डरोब में रखते हैं अपने कबर्ड्स में रखते हैं वहीं पे मिले राइट तो ऐसे ही ऑर्गेनाइजेशन में भी हेनरी फियोन ने बोला कि अगर आपको सिस्टमैटिक फंक्शनिंग चाहिए अगर आपको समय नहीं बर्बाद करना अगर आपको यू नो अपने रिसोर्सेज को वेस्ट नहीं करना एंड यू वांट द स्मूथ फंक्शनिंग ऑफ ईच एंड एवरी पर्सन ईच एंड एवरी डिपार्टमेंट इन द ऑर्गेनाइजेशन देन यू शुड ऑलवेज क्रिएट अ प्रॉपर एंड सिस्टमैटिक अरेंजमेंट एंड स्पेस ऑफ थिंग्स एंड पीपल ओके नाउ नेक्स्ट इज डिसिप्लिन ओके नाउ वंस द ऑर्डर इज क्रिएटेड वंस यू नो सिस्टमैटिक अरेंजमेंट ऑफ प्लेस of people and things is decided then Henry has come up with the principle saying that ki logon mein discipline hona bahut zaruri hai like they have to be sincere obedience aapka respect of authority and observance of rules and regulations is tarah ki jo cheeze hain organization mein hona zaruri hai so that jo superiors hain subordinates hain wo sab ke beech mein clear agreement rahega ki ye kaam hai और उसका ये रिवॉर्ड है ये काम नहीं करोगे तो उसकी ये पनिशमेंट है राइट तो डिसिप्लिन एक क्लियर कट कोर्स ऑफ एक्शन बता देता है कि इस तरह की गलती का ये रिजल्ट होगा इस तरह के डिसओबीडियंस का ये रिजल्ट होगा और इस तरह के ओबीडियंस का ये रिजल्ट होगा ठीक है क्लियर है क्योंकि आप देखोगे ना डिसिप्लिन की जहां बात की जाए तो जब डिसिप्लिन होता है तो लोगों को पता होता है कि भाई हम डिसिप्लिन में क्यों रहते हैं बिकॉज यू नो वी हैव अ understanding in our mind that if in case we don't follow, then there would be a repercussions, there would be a punishment, there would be a consequences, there would be a problems, right? So same way, Fiole बोला कि organization में भी लोगों में ये mindset होना चाहिए कि भाई ये इस तरीके का behavior आपका office में allowed नहीं है ठीक है ना अब अगर आप जब कोई भी ऑर्गेनाइजेशन आप ज्वाइन करते हो है ना एज अ प्रोफेशनल कुछ चीजें पहले से ही पता होती हैं कि एज अ ऑफिस ऑफिशियल एज अ ऑफिस प्रोफेशनल आपको ये चीजें नहीं करनी एग्जांपल दो
ऑफिस में ये सारी चीजें नहीं करनी चाहिए, ऐसा एग्जाम्पल दो. मैम फास्ट तो टाइम में आना चाहिए. टाइमली पंक्चुअलिटी ओके. और देन कभी सर ऑफिस में ड्रेस कोड भी है. हाँ वेरी नाइस. मिसबिहेव नहीं करना चाहिए मैम. मिसबिहेव नहीं करना चाहिए, कोई रॉन्ग कमेंट्स नहीं करने चाहिए, है ना. आपका ड्रेसिंग सेंस भी डिसेंट होना चाहिए, बहुत इनएप्रोप्रिएट क्लोथ्स नहीं पहनने चाहिए, है ना. क्लीन क्लोथ्स पहनने चाहिए. देन यू नो आप जब भी खाते हो ऑफिस में, यू नो यू इंश्योर दैट योर प्लेस इज नॉट गेटिंग टाइडी, आप कहीं भी कचरा नहीं फेंक देते. तो ये सारी चीज आपको बताता नहीं है, बट यू नो दिस इज अ पार्ट ऑफ डिसिप्लिन, राइट. सेम वे हेनरी ने भी बोला था कि भाई अगर आप किसी ऑर्गेनाइजेशन को स्मूथली फंक्शनिंग करानी है तो आपको डिसिप्लिन जरूर गेन करके रखना होगा, ठीक है. नेक्स्ट इज इनिशिएटिव. अच्छा, जब हेनरी फ्योल ने देखा कि जब लोग काम कर रहे हैं, हेनरी फ्योल ने अपने मैनेजमेंट से बोला कि आपको अपने लोगों को एक मोटिवेशन देना चाहिए जिससे कि लोग इनिशिएटिव लेना शुरू करें. इनिशिएटिव एज इन लोगों में एक उत्सुकता हो, सो दैट यू नो दे कम अप विद द आइडियाज, दे कम अप विद द बेस्ट प्रैक्टिसेस. जैसे क्या होता है कि मैंने कुछ प्लान किया, मगर जब आप कर रहे हो ना, जो करने वाले हैं वो करते करते कुछ उनको प्रैक्टिस होने की वजह से कुछ नई टेक्निक्स भी समझ में आ जाती है. सो इफ दे बीइंग यू नो मोटिवेटेड एंड सपोर्टेड बाय द मैनेजमेंट टू गिव द फीडबैक, टू गिव द इनिशिएटिव, टू टेक द इनिशिएटिव इन ऑर्डर टू ब्रिंग अ बेस्ट कोर्स ऑफ एक्शन और द बेस्ट प्रैक्टिसेस, दैट वेज मैनेजमेंट शुड ऑलवेज बी सपोर्टिंग द सबॉर्डिनेट्स. तो हेनरी फ्योल ने ये स्ट्रैटेजी लेके आई या प्रिंसिपल लेके आई सेइंग कि आपको अपने लोगों को अपॉर्चुनिटी देनी चाहिए, उनको एडवाइस करना चाहिए, सेइंग कि वो लोग अपने एक्सपीरियंसेस से नए काम करने के तरीके, नई एनर्जीज, नए आइडियाज, नए इम्प्लीमेंटेशन, ये सब या नए इम्प्रूवमेंट प्लान, ये सारी चीजें वो सजेस्ट करें इससे लोग. और उसने बोला कि आप इस चीज के बदले में लोगों को इंसेंटिव्स दो, मॉनिटरी भी और नॉन मॉनिटरी भी, ठीक है, ताकि लोग मोटिवेटेड फील करें या लोग आपके डिसीजंस में आपको सपोर्ट करें. सेकेंडली वो अपनी बेस्ट प्रैक्टिसेस लेके आए. बेस्ट प्रैक्टिसेस लाने से क्या होता है, एक तो कॉस्ट कम होती है, ऑफिस में माहौल अच्छा बना रहता है. कॉस्ट कम होगी तो ऑब्वियसली बेनिफिट होगा, रेवेन्यू अच्छा होगा, ऑर्गेनाइजेशन को फायदा होगा, प्रॉफिट होगा. तो वो उस प्रॉफिट का शेयर जो है अपने वर्कर्स को या अपने सबॉर्डिनेट्स को दे सकते हैं, ठीक है. तो जब हम भी कोई हॉस्पिटल चलाएं या हम कोई क्लिनिक चलाएं, हम भी इंश्योर करें कि हम अपनी टीम को एक उस तरीके से चलाएं कि टीम जो है मेरी इनिशिएटिव ले. नेक्स्ट प्रिंसिपल, इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल फ्योल हैज ब्रॉट इन इज फेयर रेम्यूनरेशन. हेनरी फ्योल ने बोला कि जो आप रेम्यूनरेशन देते हैं अपने स्टाफ को, उसका जो बेसिस है वो बहुत क्लियर होना चाहिए. लाइक रीजनेबल, सेटिस्फेक्टरी और रिवॉर्डिंग सैलरीज मिलनी चाहिए लोगों को उनके एफर्ट्स के लिए, क्योंकि जब अगर आपके लोग सैलरी से सेटिस्फाई होते हैं तो वो लोग एक तो एम्प्लॉयर एम्प्लॉय में रिलेशनशिप अच्छा बना रहता है, राइट. देन ऑब्वियसली काम अच्छे से करेंगे, हार्मोनियस रिलेशनशिप रहेगी, ओवरऑल ग्रोथ रहेगी ऑर्गेनाइजेशन की, ठीक है. सो फ्योल ने ये बोला कि सैलरी के साथ साथ दूसरे और भी प्रोविजंस हैं, जैसे फ्री एजुकेशन है, मेडिकल है, या रेजिडेंशियल फैसिलिटीज हैं, ये भी आप प्रोवाइड करो अपने वर्कर्स को. सो पर्क्स में भी, काइंड में भी और कैश में भी, आपका जो रेम्यूनरेशन आप देते हैं अपने स्टाफ को, दैट शुड बी सैटिस्फैक्ट्री. उसके बाद नेक्स्ट प्रिंसिपल फ्योल ने लेके आए, वो है स्टेबिलिटी ऑफ टेन्योर. फ्योल ने बोला कि कई बार क्या होता है कि हम लोगों को शफल करते हैं फ्रॉम वन जॉब टू अनदर, फ्रॉम वन डिपार्टमेंट टू अनदर. ही सेड कि बहुत जल्दी जल्दी नहीं करना, हमेशा एक टेन्योर फिक्स होना चाहिए कि भाई 3 months में पहले मैंने परफॉर्मेंस देखनी है, फिर उसके बाद उसका यू नो इवैल्यूएशन करेंगे, एंड देन वी विल मूव टू अदर जॉब और टू द अदर ट्रेनिंग और मे बी टू अदर रोल. बट अगर आप जल्दी करते रहेंगे तो जो भी आप टाइम ट्रेनिंग में दे रहे हैं वर्कर को, कुछ समझ में नहीं आएगा. आप उसमें पैसा और समय दोनों बर्बाद कर रहे हैं, ठीक है. सो दैट शुड नॉट बी द अप्रोच. सो देयर शुड बी अ स्टेबिलिटी ऑफ टेन्योर when you are moving the person from one job to another, ठीक है. वो कह रहे हैं कि period of job fix होना चाहिए. जैसे अगर एक level से दूसरे level पे ले जाते हो तो minimum एक fixed period होना चाहिए कि 2 साल तक आप उसी level पे काम करोगे, उसके बाद अगर आप performance अच्छा है तो आपको next promotion मिल जाएगा, ठीक है.
Clear to you all? Nice. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Next important principle is scalar chain. Scalar chain में बोला scalar chain में फियाल ने बोला था कि जैसे आप ये वाला डायग्राम अगर आप देखोगे this A to B then C D फिर A से E F G है ना, ये आप देख रहे हो arrows बने हुए हैं. तो फियाल ने बोला कि कभी भी organization के अंदर आपके जो messages रहेंगे, orders रहेंगे, information रहेंगे, वो एक चैनल से पास होते हुए जाने चाहिए. यानी कि ए बी को बताएगा, बी सी को, सी डी को, और अगर नीचे से ऊपर जाने कुछ तो डी सी को बताएगा, सी बी को एंड बी ए को, राइट. तो वो बोलते हैं कि ना हमेशा कम्युनिकेशन का चैनल होना चाहिए, एक ऑर्डर होना चाहिए, एक हायरार्की होनी चाहिए, ठीक है. जब भी आप अथॉरिटीज होगी, जैसे ए ने अथॉरिटी देनी है या ए ने कोई इंस्ट्रक्शन देनी है जी को, तो ए विल गिव इट टू ई, ई विल प्रोवाइड इट टू एफ, एफ विल प्रोवाइड इट टू जी. ये आपका एक सिस्टम बनाया फियोल ने. लेकिन फियोल ने बोला कि कभी कभी ऐसा भी होता है कि आपको तो वर्टिकल हो गया, हॉरिजॉन्टल ये कनेक्ट भी करना पड़ता है. जैसे बी अगर जी को कोई इन्फॉर्मेशन देना चाहता है या ई ने जी को देना है, तो स्पेशल अप्रूवल के साथ एक गैंग प्लान बनाया गया जहां बोला गया कि आपको पूरी हायरार्की नहीं फॉलो करनी. जैसे अगर बी ने जी को बताना है तो बी पहले ए, फिर ई, फिर एफ, फिर जी को नहीं बताएगा, वो सीधा जी को भी बता सकता है अंडर द प्रोविजन ऑफ गैंग प्लान, ठीक है. क्योंकि जहां पे हमें क्विक इन्फॉर्मेशन या क्विक कम्युनिकेशन चाहिए, इजी कम्युनिकेशन चाहिए, देन वी विल फॉलो द गैंग प्लान एंड दैट टू विद द हेल्प ऑफ द अप्रूवल्स, ठीक है. क्लियर गाइस? यस मैम. ओके, नेक्स्ट इज एस्पिरिट डी कॉप्स. एस्पिरिट डी कॉप्स में क्या मतलब है आपका, ये हेनरी फियोल ने बोला कि कभी भी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो भी डिपार्टमेंट्स रहते हैं या जो भी एक टीम रहती है, उनको हमेशा म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ काम करवाना है. मतलब टीम मैनेजमेंट, टीम स्पिरिट बना के रखनी है, हार्मनी बना के रखनी है, ताकि लोग एक दूसरे के साथ कनेक्ट होके हार्ड वर्क के साथ अपना ग्रुप का जो ऑब्जेक्टिव है वो मीट कर सके, ठीक है. और यहाँ पे यूनिटी ऑफ कमांड भी फॉलो होनी चाहिए. यूनिटी ऑफ कमांड का मतलब क्या है कि एक ही जगह से सारा इन्फॉर्मेशन आ रहा है, ठीक है. नेक्स्ट इसमें बोला हेनरी फियोल ने, एक हमारा प्रिंसिपल होता है विच इज सेंट्रलाइजेशन एंड डिसेंट्रलाइजेशन. सेंट्रलाइजेशन का मतलब होता है एक ही जगह पे सारी पावर और अथॉरिटी लेना. डिसेंट्रलाइजेशन में थोड़ी थोड़ी पावर बांट देते हैं, डिसीजन मेकिंग की अथॉरिटी बांट देते हैं. अब हेनरी फियोल ने बोला कि हमारे पास सेंट्रलाइजेशन भी होना चाहिए और डिसेंट्रलाइजेशन भी होना चाहिए. अब पूरी तरह से सेंट्रलाइजेशन करना भी पॉसिबल नहीं है, क्योंकि सारे डिसीजन अगर हम अपने पास रख लेंगे तो छोटे से लेके बड़े डिसीजन सब हमारे ऊपर ही आएंगे. लेकिन अगर हम डिसेंट्रलाइजेशन कर लेते हैं, सारा कुछ दे देते हैं, तो भी प्रॉब्लम है, क्योंकि फिर बड़ी बड़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन या इम्पोर्टेंट पॉलिसीज, रूल्स, रेगुलेशंस, प्रिंसिपल्स, वो हमारे पास नहीं रहेंगे, या वो उसमें डिले हो सकता है, या वो क्रिटिकल है पर आपने क्योंकि नीचे वालों को दे दिया, हो सकता है वो नीचे वाले इतने एफिशिएंट नहीं है उसको संभालने लायक. सो दैट वेज वी हैव टू हैव अ बैलेंस बिटवीन द सेंट्रलाइज्ड एंड डिसेंट्रलाइज्ड अप्रोच इन ऑर्डर टू हैव अ इफेक्टिव ऑर्गेनाइजेशन, स्मूथ ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है. ठीक है गाइस? हेलो. यस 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 मैम. यस. ओके, सबको समझ में आ रहा है या खाली एक दो का यस नो है? Nadeem, you understood? Gopikesh? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. Fast to nahi ja raha na zyada? Theek hai na? Speed? Yes, ma'am. Theek hai. Good. Acha. Ab kuch characteristics hain planning ke. Planning kya hoti hai? Ek to ye humne waise kar liya hai isko, lekin phir bhi points mein isliye likh diya hai taki aap जब आपके एग्जाम. अच्छा, अभी क्या आप एक्सपेक्टेड है एमसीक्यूज होंगे या सब्जेक्टिव? एनी आइडिया गाइस? नो मैम. ओके, ठीक है. इवन अगर सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव भी होते हैं तो आपको ये सारे पॉइंट्स अगर आप पढ़ लेते हो बहुत इजीली कर लोगे, ठीक है. चलो, प्लानिंग के कुछ कैरेक्टर्स की बात करते हैं. प्लानिंग गोल ओरिएंटेड है, प्लानिंग फ्यूचर ओरिएंटेड है, आगे देखिए चलने वाला बात है कि आगे हम क्या करेंगे, फोरकास्टिंग क्या होगी. ऑब्वियसली यहाँ पे प्लानिंग की बात करें जिसके बेसिस पे सारे फंक्शन है, तो प्लानिंग बहुत इंटेलेक्चुअल प्रोसेस है जहाँ पे काफी हाईली इंटेलेक्ट लोग काम करते हैं, क्योंकि इसमें क्रिएटिव थिंकिंग की जरूरत है, साउंड जजमेंट की जरूरत है, इमेजिनेशन की जरूरत है, फ्यूचर को कंसिडर करके उसके एस्टिमेट्स निकालने की जरूरत है ना.
प्लानिंग इन्वॉल्व चॉइस एंड डिसीजन मेकिंग, क्योंकि हम लोग को बहुत सारे ऑल्टरनेटिव्स में से बेस्ट कौन सा है वो चूज करना पड़ता है इसमें, इसको प्लानिंग, इसलिए आपको ये फर्स्ट फंक्शन कहलाता है, कंटिन्यूस है और आपको हर स्टेप पे आपको प्लानिंग करनी पड़ेगी, हर लेवल पे आपको प्लानिंग करनी पड़ेगी, एफिशिएंसी से लेके आता है प्लानिंग, प्लानिंग भी फ्लेक्सिबल भी है। अब इसके एडवांटेजेस क्या है प्लानिंग के, फायदे क्या होते हैं, ऑब्वियसली आपके ऑब्जेक्टिव्स मीट कर पाओगे, अनसर्टेनिटीज को कम कर पाओगे क्योंकि आप पहले से प्रेडिक्शन लगा रहे हो, फोरकास्टिंग कर रहे हो, है ना, कोऑर्डिनेशन रहेगा, आपके एम्प्लॉयज का मॉरल भी हाई रहेगा, देन यू विल आल्सो अचीव इकोनॉमीज, इकोनॉमीज एज इन इकोनॉमीज ऑफ स्केल का मतलब है कि कम कॉस्ट में ज्यादा आउटपुट निकाल पाओगे, ठीक है, क्योंकि वेस्टेज नहीं रहेगी, लोगों को अपने काम डिफाइंड होंगे तो ऑब्वियसली वेस्टेज कम है। प्लानिंग प्रोवाइड्स कॉम्पिटेटिव एज ऑल्सो, ऑब्वियसली जब आपने पहले से प्लान किया होता है, पेन पेपर पे सब कुछ डॉक्यूमेंटेड कर दिया होता है, समझ में आ गया होता है किसने क्या काम करना है, कितने लोग होंगे, क्या सैलरी दे पाएंगे, तो वो हमारा एक कॉम्पिटेटिव एज मिलेगा हमें उसके ऊपर, और प्लानिंग से हमारी इनोवेशन भी एनकरेज होती है। डिसएडवांटेजेस क्या रहेंगे, कई बार प्लानिंग जो है लोग बहुत यू नो रिजिड फॉर्म में कर लेते हैं कि भाई ये ही फॉलो होना है, मतलब स्कोप ऑफ चेंज, स्कोप ऑफ इनोवेशन नहीं होता, ठीक है, वहां पे प्रॉब्लम हो जाती है, ठीक है। देन मिसडायरेक्टेड प्लानिंग, ऑब्वियसली जब इतनी रिजिड प्लानिंग होगी कई बार प्लानिंग मिसडायरेक्टेड भी हो सकती है, जो लोग प्लान कर रहे हो सकते हो अपने पर्सनल या इंडिविजुअल इंटरेस्ट के बेसिस पे उन्होंने डिसीजन लिए हो, टाइम कंज्यूमिंग टास्क है, प्रोबेबिलिटी हम ज्यादा यूज कर रहे हैं, एक्चुअल एस्टिमेट्स हमें नहीं पता होते, बिकॉज जब हम करते हैं परफॉर्म या जब हम काम करते हैं देन यू मे लैंड अप विद डिफरेंट फिगर्स, देन फॉल्स सेंस ऑफ सिक्योरिटी, कई बार क्या होता है कि बहुत ज्यादा प्लानिंग हो जाने के चक्कर में भी ना मैनेजर्स को लगता है कि भाई हाँ हम तो बिल्कुल सही जा रहे हैं और बिल्कुल कोई इनसिक्योरिटीज आने की चांसेस नहीं है या अनसर्टेनिटीज आने की चांसेस नहीं है, पर ऐसा नहीं होता, एंड ऑब्वियसली यू आर यू नो इन्वॉल्विंग वेरी हाई इंटेलेक्ट, वेरी टॉप एग्जीक्यूटिव्स इन प्लानिंग, तो ये एक एक्सपेंसिव टास्क भी है, ठीक है। अच्छा अब हम बात करते हैं ऑर्गेनाइजिंग की, ऑर्गेनाइजिंग मैंने बताया था आप लोगों को, यहाँ पे एक स्ट्रक्चर क्रिएट करना, मतलब उसके क्या हमारे पास स्टेप्स रहेंगे, सबसे पहले हम लोग एक्टिविटीज को आइडेंटिफाई करेंगे कि कौन क्या काम करेगा, उस हिसाब से फिर उनको अलग अलग डिपार्टमेंट्स के अंदर फिट करेंगे, अथॉरिटी डिफाइन करेंगे कि किसका क्या काम होगा, उसके बाद उस अथॉरिटी के साथ उनकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, तो ये मेरा बेसिकली स्टेप्स हो जाएंगे ऑर्गेनाइजिंग के, ठीक है। अच्छा वन इज नाउ टॉपिक विच इज डिफरेंट टॉपिक विच इज नोन एज डेलीगेशन ऑफ अथॉरिटी, क्या होता है डेलीगेशन ऑफ अथॉरिटी, एनी आइडिया गाइस, एनी आइडिया, no idea, कोई भी नहीं बोलना चाहेगा मैम, डेलीगेशन ऑफ अथॉरिटी मींस मैम डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर्स एंड अथॉरिटी टू द स्टाफ, राइट, वेरी गुड, वेरी नाइस, ओके, सो बेसिकली यहां पर बिल्कुल एज यू हैव करेक्टली सेड, वेरी नाइसली सेड,
डेलीगेशन ऑफ अथॉरिटी में हम लोग क्या करते हैं कि अपनी अथॉरिटी को थोड़ा सा बांट देते हैं, पावर थोड़ी सी बांट देते हैं. व्हाई? बिकॉज जब हम रिस्पॉन्सिबिलिटी दे रहे हैं, जब हम कुछ काम भी डेलीगेट करें तो साथ में थोड़ी थोड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी डेलीगेट करते हैं, ठीक है, ताकि जो काम करते वक्त उनको कोई कंट्रोल्स लेने हो, कोई एक्शन लेना हो, किसी के साथ कुछ डिस्कशन करना हो, तो उन सब चीजों की अथॉरिटी उनके पास रहे, ठीक है. अब वी हैव एलिमेंट्स ऑफ डेलीगेशन, करते वक्त हम तीन इंपॉर्टेंट चीजें हमारे पास होती है जिसको हम बांटते हैं, विच इज अथॉरिटी, यानी कि पावर बांट रहे हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बांट रहे हैं. लेकिन रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है, ऐसा नहीं है कि अगर मैंने अपने जूनियर को कुछ काम दे दिया तो मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी खत्म, ऐसा नहीं है, ठीक है. रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी तरह से नहीं खत्म हो सकती, तो आप फिर भी उसके लिए आंसरेबल रहेंगे. एंड देन वी हैव अकाउंटेबिलिटी. अकाउंटेबिलिटी क्या होता है कि अगर कुछ वेरियंस आया, कुछ गड़बड़ आई काम में, तो उसके लिए उसकी जिम्मेदारी या उसका जवाबदेही जिसको बोलते हैं वो होती है हमारी अकाउंटेबिलिटी, ठीक है. और अकाउंटेबिलिटी भी बढ़ती नहीं है. अगर मेरी जिम्मेदारी है किसी चीज का, मैंने किसी और को दे भी दिया जूनियर को, पर अगर ऊपर मैनेजमेंट के पास कुछ गड़बड़ आती है, कुछ रॉन्ग इन्फॉर्मेशन आती है, तो रिस्पॉन्सिबिलिटी और अकाउंटेबिलिटी तो मेरे पास ही रहेगी. मैनेजमेंट मुझे ही बोलेगी कि व्हाई यू हैव नॉट डन इट. मैं नहीं बोल सकती मैंने तो अपने जूनियर को दे दिया. जूनियर को देना होता है और साथ साथ करवाना भी होता है उनसे, ठीक है. तो जब भी आप ऑर्गेनाइजेशन में प्रोफेशनल लेवल पे काम करेंगे तो आप काम को कंट्रोल और काम को मॉनिटर करना नहीं छोड़ेंगे, बिकॉज रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके कंधों से नहीं हट रही, ठीक है. क्लियर गाइस? यस मैम. ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट फंक्शन विच वी हैव डिस्कस इज स्टाफिंग. स्टाफिंग के बारे में अगर बात करें तो स्टाफिंग का नेचर, क्योंकि स्टाफिंग मैनेजरियल फंक्शन है, इंपॉर्टेंट है, हर जगह पे मिलेगा, कंटिन्यूस एक्टिविटी है, क्योंकि लोग आते हैं, लोग छोड़ के भी जाते हैं, फिर नई पोजीशंस निकालनी पड़ती हैं, फिर नए रिक्रूटमेंट्स करने पड़ते हैं, ठीक है. एफिशिएंट मैनेजमेंट आपके लिए बहुत जरूरी है. देन स्टाफिंग फंक्शन प्रॉपरली होने से सही लोग सही समय पर सही जॉब में फिट हो जाते हैं, है ना. और फिर हमारे यहाँ पर जो मैनेजर्स हैं उनके पास वो इफेक्टिव परफॉर्मेंस रहेगा लोगों का. और स्टाफिंग जो है सभी लोग करते हैं. सभी लोग क्यों करते हैं? जैसे आपने देखा एचआर वाला राउंड, तो एचआर ने निकाल दिया. टेक्निकल राउंड के लिए आपके डिपार्टमेंट में मूव कर दिया. कोई फाइनेंस का राउंड है, फाइनेंस में मूव कर दिया. तो सभी को स्टाफिंग का कहीं ना कहीं पार्ट बन के रहना होता है. स्टाफिंग में सिर्फ रिक्रूटमेंट ही नहीं है, जॉब इवेल्युएशन, वर्क इवेल्युएशन, परफॉर्मेंस इवेल्युएशन, रेम्यूनरेशन देना, पेरोल करना, सैलरी तैयार करना, सैलरी डिसाइड करना, ये सारी चीजें आपकी स्टाफिंग का पार्ट होता है. तो इसमें ऑलमोस्ट जितने भी मैनेजमेंट है सबको इन्वॉल्व कहीं ना कहीं होते हैं, ठीक है. स्टेप्स क्या रहेंगे आपके स्टाफिंग के अंदर? सबसे पहले हम लोग अपनी रिक्वायरमेंट्स को आइडेंटिफाई करेंगे कि भाई हमें किस तरह के लोग चाहिए, किस तरह की जॉब्स है हमारे पास. उसके हिसाब से हम रिक्रूटमेंट करेंगे, इन्विटेशन देंगे हम, एड्स डालेंगे, है ना, रिज्यूमेस मंगवाएंगे. फिर उनमें से हम सिलेक्शन प्रोसेस करेंगे. जब जो लोग सिलेक्ट हो जाते हैं पूरा इंटरव्यू वगैरह क्लियर करके, फिर उनको ओरिएंटेशन प्लान, प्लेसमेंट वगैरह देके ओरिएंटेशन देना कि भाई हमारी ऑर्गेनाइजेशन ये है, इसमें आपका रोल ये होगा, आपकी सैलरी ये होगी, ये सारी चीजें. देन जब लोग काम करने लग जाते हैं वी ऑल्सो गिव द ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट टू देम कि भाई साथ साथ उनको ये ट्रेनिंग्स मिलेंगी, ये इंसेंटिव प्लान्स मिलेंगे, इस तरह से वो डेवलप करेंगे तो नेक्स्ट लेवल का उनको प्रमोशन वगैरह सब चीजें आपको ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट के अंदर आ जाती है. फिर उनकी सैलरी, उनका परफॉर्मेंस के बेसिस पे उनको रेम्यूनेशन मिलना. रेम्यूनेशन आपका दोनों फॉर्म में हो सकता है, सैलरी के फॉर्म में, पर्क्स के फॉर्म में भी, ठीक है. देन जैसे फिर जैसे जैसे लोग काम कर रहे हैं उनको सैलरीज मिल रही है और अच्छा कर रहे हैं, तो उनकी परफॉर्मेंस इवेल्युएशन भी अच्छे रखना, उनके बिहेवियर में इवेल्युएट करना, उनके काम को इवेल्युएट करना, ताकि फाइनली उनको क्या देना है, प्रमोशन देना है, ट्रांसफर देना है, या कुछ भी नहीं देना है, इंसेंटिव देना है नहीं देना, वो सारे डिसीजन मेरे प्रमोशन एंड ट्रांसफर में जाएगा. तो स्टाफिंग के बेसिकली हमारे ये 8 स्टेप्स हैं जो हमें करने होते हैं व्हेन वी आर डूइंग द स्टाफिंग फंक्शन इन द ऑर्गेनाइजेशन. गाइस एनी क्वेश्चन सो फार? पूछना है किसी को कुछ या कहना है किसी को कुछ?
हेलो मैम. यस अच्छा मैम, ये सब्जेक्टिव में ये क्वेश्चन आएगा ना, ऐसे ब्रॉड करके लिखना पड़ेगा. अगर सब्जेक्टिव आता है तो ऐसे लिखेगा, और अगर ऑब्जेक्टिव आता है तो इनमें से आपको पॉइंट मिलेंगे, समझ में आ जाएगा वो ये किस बारे में बात चल रही है. यस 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 ठीक है, एनी मोर क्वेश्चन? Any more questions? No, ma'am. Okay. ठीक है. Next we have recruitment के types की. हम जब recruit करते हैं लोगों को तो किस किस type से कर सकते हैं, कहाँ कहाँ से सोर्स होगी. तो recruitment हमारे दो form में होते हैं, एक internal और एक external. ठीक है, दो ही सोर्स होंगे. इंटरनल रिक्रूटमेंट्स में हम लोग बात करते हैं कि जैसे ट्रांसफर हुआ किसी का, या प्रमोशन मिल गया, या रीएम्प्लॉयमेंट हुआ एक्स एम्प्लॉइज का, है ना, जो छोड़ के चले गए उनको दोबारा से रिक्रूट करना. तो ये हमारे इंटरनल सोर्सेज रहते हैं. एक्सटर्नल में हम लोगों को एडवर्टीजमेंट से लोग मिलते हैं, एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज से, कैंपस प्लेसमेंट से, रिकमेंडेशन से, रेफरल से, लेबर कॉन्ट्रैक्टर से. तो यहाँ से जो आपको लोग मिलेंगे, रेफरेंस मिलेंगे, सीवीज मिलेंगे, वो आपके एक्सटर्नल रिक्रूटमेंट का पार्ट हो जाते हैं. ठीक है. अच्छा, एक जो सिलेक्शन प्रोसेस होता है किसी एम्प्लॉय का, वो कौन कौन सी स्टेज से गुजरता है? आपकी सिक्स स्टेजेस रहती हैं. सबसे पहले यहाँ पर रहता है प्रीलिमिनरी इंटरव्यू. इसमें कैंडिडेट्स उनको एलिमिनेट किया जाता है. प्रीलिमिनरी इंटरव्यू बेसिकली जो फर्स्ट राउंड ऑफ इंटरव्यू होता है ना, जो एचआर लेता है आपका आपका रिज्यूमे चेक करता है कि भैया ये जो है वो है या नहीं है, मतलब एलिजिबल है या नहीं है, क्वालिफिकेशन मैच होती है नहीं होती, आपका डॉक्यूमेंटेशन पूरे हैं या नहीं है, स्किल सेट मैच हो रहा है नहीं हो रहा, बैकग्राउंड ठीक है नहीं हो, सारे आपको प्रीलिमिनरी इंटरव्यू में आ जाएगा. देन वी हैव एप्लीकेशन प्लान्स. एप्लीकेशन प्लान के अंदर वो अपना फॉर्म फिल करते हैं जो भी आपके कैंडिडेट्स हैं. जैसे उनका प्रीलिमिनरी इंटरव्यू क्लियर होता है, फिर उनको अपने डिटेल्स प्रोवाइड करनी होती है, डेटा प्रोवाइड करना होता है. देन दे गो फॉर रिटन टेस्ट. रिटन टेस्ट के बाद आपका इंटरव्यू, इंटरव्यू क्लियर होने के बाद मेडिकल टेस्ट, और मेडिकल टेस्ट होने के बाद अपॉइंटमेंट लेटर. ये आपका बेसिक पांच स्टेजेस हैं या स्टेप्स हैं जिससे कि आपका कोई भी कैंडिडेट उस उन स्टेजेस को पार करेगा इन ऑर्डर टू गेट शॉर्टलिस्टिंग. ठीक है. ओके ओके ओके. अच्छा, अब नेक्स्ट एक हमारा टॉपिक आता है ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट, है ना. ट्रेनिंग, सो बेसिकली ट्रेनिंग क्या है? ट्रेनिंग एक ऐसा प्रोसेस है जिससे हम लोगों की स्किल्स, कैपेबिलिटीज, नॉलेज इन सबको एनहांस करते हैं ताकि वो अपने काम को अच्छे से कर सके, नए तरीके से कर सके, नई जॉब्स को ले सके, नए प्रमोशन वगैरह जो भी मिल रहे हैं उन सबको वो एडॉप्ट कर सके. ठीक है. अब ट्रेनिंग की क्या जरूरत है, मतलब क्यों इम्पोर्टेंट है ट्रेनिंग हमारा? एक तो नए कैंडिडेट जो लोग ज्वाइन करते हैं उनको ऑर्गेनाइजेशन का विजन, मिशन, क्या रूल्स हैं, क्या रेगुलेशंस हैं, क्या प्रोसीजर्स हैं, किस तरह का एनवायरनमेंट है, वो सब पता चले. फिर उनको जो एग्जिस्टिंग आपके एम्प्लॉयज हैं उनको रिफ्रेश ट्रेनिंग मिले, उनको नए तरीके पता चले, नए अपडेशन पता चले, और जब उनको चांस मिले ग्रो करने का तो वो उस ग्रोथ को ले सके, मतलब वो प्रमोशन ले सके विद दी एडिशनल रिस्पॉन्सिबिलिटीज एंड एडिशनल कैपेबिलिटीज टू परफॉर्म अ हायर लेवल जॉब. ठीक है. इसके फायदे क्या होंगे? ऑब्वियसली लोगों को इंटरनली जब प्रमोशन वगैरह मिल रहे होंगे तो लोगों का मोरल बहुत अच्छा होगा, लोगों को ट्रेनिंग मिलेगी तो उनको सुपरविजन की जरूरत कम पड़ेगी, एक्सीडेंट्स होने के चांसेस कम होंगे, प्रमोशन के चांसेस बढ़ेंगे, और ओवरऑल प्रोडक्टिविटी, मोटिवेशन, हैप्पीनेस, रिवेन्यू, ये सब चीजें ऑर्गेनाइजेशन की बढ़ेंगी. ठीक है. क्या Nice, clear, ना? Yes, ma'am. Okay. अच्छा, अब ट्रेनिंग देने के तरीके दो तरह की ट्रेनिंग हो सकती है, एक ऑन द जॉब और एक ऑफ द जॉब. ऑन द जॉब ट्रेनिंग क्या होती है? जब हम लोगों को ऑफिस के अंदर ही उनको ट्रेनिंग प्रोवाइड कर रहे हैं, मतलब उन्हीं के वहीं पे ही किसी तरह के सेशंस करवा दिए, किसी तरह के रोल्स करवा दिए, किसी तरह का जॉब रोटेशन दे दिया, मतलब वो एक जॉब पे जहाँ बैठते थे अब किसी और के साथ बिठा दिया कि आप ऑब्जर्व करो, सीखो, ये सारी चीजें आपकी ऑन द जॉब हो जाती है.
ऑफ द जॉब में क्या होता है कि हम उनको एक्चुअल वर्किंग कंडीशन से दूर भेज देते हैं, ठीक है, वो उसी जगह पे ट्रेनिंग नहीं लेकर कहीं और ट्रेनिंग लेंगे, उनको वर्कशॉप में भेज दिया, कॉन्फ्रेंस में भेज दिया, सेमिनार वगैरह में भेज दिया, ये सारी जो होती है हमारी ऑफ द जॉब ट्रेनिंग होती है, ठीक है। ओके, अब हमारे को दिया हुआ है स्टाफिंग की प्रोसेस के स्टेप्स। सबसे पहले ऑब्वियसली मैन पावर रिक्वायरमेंट फाइंड आउट करना, सबसे रिक्रूट करना, सिलेक्ट करना, उनको ओरिएंटेशन देना, उनकी ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट कराना, सैलरीज फिक्स करना, सैलरीज पे करना, परफॉर्मेंस को इवैल्यूएट करना, और फाइनली क्या प्रमोशन देना है, क्या ट्रांसफर देना है, वो भी आइडेंटिफाई करना, ठीक है। नेक्स्ट एक इम्पोर्टेंट टॉपिक आप लोगों का आ जाता है मोटिवेशन। क्या होता है मोटिवेशन? एनीवन? मारिया, यू वांट टू स्पीक? यस मैम। व्हाट इज मोटिवेशन? मोटिवेशन इज encourage the person to achieve the goal. Okay, good. To encourage the person to work. Okay. Anybody else? Gopikesh? No, ma'am. क्या नो मैम? सब सही है, समझ में आ रहा है। मैंने क्या पूछा अभी? ये तो पूछा। समझ में आ रहा है? ये पूछा? हाँ मैम, एक्चुअली आवाज कट रही है, नेटवर्क इशू हो रहा है। झूठ बोल रहे हैं ना? नहीं, मैं तो पढ़ रहा हूँ मैम, सही बताऊँ, आवाज कट रही है तो उसको स्क्रीन पर वो सारा पढ़ रहा हूँ, मोटिवेशन, साइकोलॉजी, नीड्स, ये सब मैं तो रीड कर रहा हूँ। आवाज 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 में आज इश्यू है, इसी वजह से मैम जो जितने भी आपने डिस्कस जो 13-14 पॉइंट्स करे मैम, आवाज नहीं आई थी उसमें भी, बस वो मैं सारा वो कर रहा था, रीड आउट कर रहा था। ओके, ऋतिका, यू वांट टू स्पीक? यस मैम। टेल मी, व्हाट इज मोटिवेशन? मोटिवेशन इज टू set a aim and motivate someone to do some work. Okay, anybody else? Anyone voluntarily would like to speak? Ma'am, motivate defense type, defense category. Actually, ma'am, मेरा एक काम, उसका सक्सेस करने के लिए जो आदमी ये काम कर रहा है उसको इमोशनली और मेंटली मोटिवेट करके मेरा काम अपडेट करना है, इसी का मोटिवेशन। ओके ओके गुड। सो बेसिकली मोटिवेशन हम लोग बात कर रहे हैं, तो मोटिवेशन है क्या? मोटिवेशन एक ऐसा पावर है जो लोगों को इन्फ्लुएंस करता है कि वो लोग उसको काम को करें, राइट? एक ऐसा फोर्स, एक पॉजिटिव फोर्स, एक कॉग्निटिव फोर्स, जिससे कि लोग इन्फ्लुएंस होके आप जो उनको काम दे रहे हैं वो उस काम को करें, मींस लोग अंदर से इतने हैप्पी और एनकरेज्ड होंगे कि वो लोग उस काम को करेंगे, ठीक है? Correct. Yes. So basically, it's a way to influence people so that they should work. ठीक है? अच्छा, अब कुछ theories हैं, classical theories motivation की, जिसमें हमारे तीन मोटा मोटी important theories आती हैं। पहली है आपकी Maslow hierarchy, दूसरा आता है Herzberg theory, और तीसरा आ जाता है हमारा theory X and theory Y. ठीक है? किसी ने सुना है कभी आज तक Maslow hierarchy के बारे में? नहीं मैम। अच्छा गाइस, मैस्लो हायरार्की जो है आपकी, वो वन ऑफ द मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक है आपके मैनेजमेंट में, और ना ही फ्रॉम एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू, बट आल्सो फ्रॉम योर प्रैक्टिकल अंडरस्टैंडिंग एंड लर्निंग पॉइंट ऑफ व्यू, व्हेन यू नो गो टू योर ऑर्गेनाइजेशन, जब आप मैनेजमेंट रोल्स में आओगे, कुछ
टाइम के एक्सपीरियंस के बाद तब आपको ये अप्लाई करने को मिलेगी और ये खुद भी आप उस चीज को ये कहीं दीवारों पर नहीं लिखा होगा बट यू योरसेल्फ विल बी एबल टू अंडरस्टैंड सो बिफोर आई एक्सप्लेन टू यू आई वॉन्ट यू टू रीड इट मे बी फॉर 5-7 मिनट्स एंड ट्राई टू अंडरस्टैंड ये आपका जो बस छोटा सा यहाँ से लेके ये वाला यहाँ एमर्स तक ये पढ़ना है आपको ठीक है सो आई गिव यू लाइक यू वांट 10 मिनट्स आई गिव यू 10 मिनट्स जस्ट रीड इट थरली सेल्फ रीड करो और पूरा पूरे ध्यान में करो पूरा मेहनत के साथ करो उसको ठीक है सो आई गिव यू 10 मिनट्स एंड 10 मिनट्स में हम ये टॉपिक डिस्कस करेंगे ठीक है लेट्स सी कि किसको समझ में आता है और कौन कितना एक्सप्लेन कर पाता है ठीक है ओके गाइस यस मैम ओके योर टाइम स्टार्ट्स नाउ
Okay, guys, are you done? Yes, ma'am. We read all the points. Yes, ma'am. Very good. Everyone? Yes, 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 ma'am. Okay, good, good. क्या समझ में आया फिर? अब सब चुप हो जाना, ठीक है? कोई भी आंसर मत देना, ठीक है? Anyone of you, थोड़ा सा भी मतलब अगर आप थोड़ा सा भी एक्सप्लेन करना चाहो कि ये समझ में आया, कुछ कुछ आइडिया तो दोगे ना? हम लोग का ह्यूमन लाइफ में कैसे कैसे नीड्स चाहिए, मतलब आफ्टर बर्थ टू डेथ इसी टाइम पे क्या क्या जो जरूरी चीज था, यही को डिस्कस किया। बट एक्चुअली ना आपकी आवाज बहुत ब्रेक करी है, मुझे समझ में नहीं आया आपने क्या बोला। कोई बात नहीं, हो सकता आपका नेटवर्क। एक्चुअली अभी अभी क्लियर साउंड दे रहे हैं। हाँ थोड़ा सा बोलो। एक्चुअली मैम आफ्टर बर्थ टू डेथ इसी टाइम में ह्यूमन लाइफ को क्या क्या नीड्स क्या क्या चाहिए, वही डिटेल्स में डिस्कस किया। वेरी गुड, वेरी नाइस, वेरी नाइस। ओके, सो मैस्लो ने क्या बोला था? मैस्लो ने बोला कि व्हेन यू मोटिवेट समबडी, ओके, व्हेन यू इन्फ्लुएंस समबडी फॉर एनीथिंग, फॉर वर्क और फॉर ऑब्जेक्टिव, देन यू विल हैव टू आइडेंटिफाई कि वो जो पर्सन है ही इज एट व्हाट स्टेज ऑफ मैस्लो। ओके, ही सेज कि पांच तरह की नीड्स होती हैं किसी भी इंडिविजुअल की, और आपको ये आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि सामने वाला पर्सन किस नीड पे फॉल कर रहा है, वहां उस लेवल का मोटिवेशन आपको उसको देना पड़ेगा, उसको वो चीज प्रोवाइड करनी पड़ेगी ताकि वो पर्सन जो है वो उसे उससे मोटिवेट होके आपका जो आप जो भी आप उससे काम करवाना चाह रहे हैं या जो भी मतलब इट्स नॉट अबाउट ओनली वर्क, इट्स आल्सो अबाउट सम टाइम यू नो यू मोटिवेट पीपल टुवर्ड्स लाइफ, टुवर्ड्स फैमिली, टुवर्ड्स रिलेशनशिप्स, टुवर्ड्स हैप्पीनेस, पॉजिटिविटी, है ना? तो और फॉर ऑल दीज थिंग्स आल्सो यू हैव टू आइडेंटिफाई द पर्सन्स नीड। अब हम बात करते हैं नीड्स की, किस किस तरह की नीड्स होती हैं। सबसे पहले बात करते हैं हम लोग फिजियोलॉजिकल नीड्स। मास्टर ने बोला कि सबसे बेसिक नीड किसी भी ह्यूमन की या किसी भी इंडिविजुअल की रहती है वो है आपकी फिजियोलॉजिकल नीड, जिसमें आपको पानी, खाना, फूड, क्लोथ, शेल्टर, ये सारी चीजें जो आपको बेसिक जिंदगी जीने के लिए, जो बेसिक सर्वाइव करने के लिए जो बेसिक एमिनिटीज होती है उसके ऊपर बात कर रहे हैं, तो वो हमारी फिजियोलॉजिकल नीड हो जाती है। तो सबसे पहले किसी भी, अगर आप देखो शुरू में जो हम लोग जो जॉब करते हैं, जब यू नो स्टार्टिंग ऑफ जॉब होती है, हमारी कम सैलरी भी होती है तब भी लोग खुश होकर उसको काम कर रहे होते हैं। व्हाई? बिकॉज जो उनकी फर्स्ट नीड्स है ना, फूड, क्लोथ, शेल्टर, वो मीट हो रही है वहां से, समझ रहे हो? यस यस। सो वंस यू अचीव दैट, द सेकंड नीड वुड बी योर सेफ्टी नीड। तब आप इंडिविजुअल को लगता है कि यार अब जॉब तो है हमारे पास, लेकिन मेरे पास जॉब सिक्योरिटी भी होनी, अगर ये जॉब चली गई तो मेरे पास फाइनेंशियल सिक्योरिटी क्या होगी, मेरे पास मेरी फैमिली की सिक्योरिटी क्या होगी, हेल्थ इंश्योरेंस क्या है, तो ये सारी सेफ्टी नीड्स की मैं एक अच्छी जगह पे रह रहा हूँ जहाँ पे किसी तरह का कोई थीफ नहीं है, कोई किसी तरह की रॉबरीज नहीं होती, किसी तरह के कुछ मिसहैपनिंग्स नहीं होते, है ना? तो देन यू वर्क ऑन अ सेफ्टी नीड्स। वंस योर फिजियोलॉजिकल नीड्स आर सैटिस्फाइड, देन इंडिविजुअल स्टार्ट लुकिंग फॉर अ सेफ्टी नीड। द थर्ड इम्पोर्टेंट थर्ड इम्पोर्टेंट कैटेगरी इज सोशल नीड्स। सोशल नीड्स में जैसे आपका जैसे लव है, फैमिली अफेक्शन है, केयर, बिलोंगिंगनेस, फ्रेंडशिप, ये सब आती है। तो क्या होता है कि जैसे हमारे पास पैसा भी आ गया, हमारे पास बेसिक नीड्स भी है, हमारे पास सेफ्टी नीड्स भी पूरी हो गई, देन यू स्टार्ट लुकिंग फॉर अ सोशल कनेक्टिविटी, यू स्टार्ट लुकिंग फॉर अफेक्शन, यू स्टार्ट लुकिंग फॉर यू नो कनेक्टिविटी विद पीपल। फिर आपको लगता है कि आपकी ऐसी जॉब होनी चाहिए जहां पर आप खुश हैं, जहां पे लोगों से कनेक्ट हो रहे हैं, जहां पे आपके, कई बार हम लोग ऐसा भी होता है कि हम लोग वहां स्विच कर जाते हैं जहां हमारे फ्रेंड्स काम कर रहे हैं, चाहे वो सैलरी बराबर भी हो, राइट? क्योंकि हमारी बेसिक जो नीड्स है वो पूरी हो चुकी है, या वो हाँ उसके रास्ते बन चुके हैं, सेफ्टी नीड्स के भी पूरे हो चुके हैं रास्ते। नाउ आई एम लुकिंग फॉर द सोशल नीड्स।
जब आपकी सोशल नीड्स कंप्लीट हो जाती है, नेक्स्ट स्टेज ऑफ नीड्स आती है आपकी स्टीम नीड्स। स्टीम नीड्स में आपको क्या होता है कि जैसे आपकी रिस्पेक्ट की बात करें, कॉन्फिडेंस की बात करें, आपके कॉम्पिटेंस की बात करें, आपको कितना अटेंशन मिलता है, कि क्या स्टेटस है, क्या पावर है, ये सारी चीजें जब हम आप इसके बारे में सोचने लग जाते हैं कि भाई अब हमारे पास ये सब होना चाहिए, तो वो हो जाता है आपका स्टीम नीड्स। कभी कभी आप देखोगे कि लोग क्या होता है कि सैलरी वैलरी पैसा वैसा फैमिली के पास बहुत अच्छा है, ठीक है, नाउ दे गो फॉर जॉब जहां से उनका स्टेटस बढ़े, उनको सैलरी की जरूरत नहीं है, बट वो रिकॉग्निशन, वो पावर, वो एक सोसाइटी में नाम, उस चीज के लिए वो जॉब को कंटिन्यू कर रहे होते हैं। सो दैट इज योर स्टीम नीड्स। उसके बाद लास्ट स्टेज आ जाती है, दैट इज योर सेल्फ एक्चुअलाइजेशन नीड, वेयर इन अ पर्सन हु आर यू नो आई मीन थ्रू विद ऑल द नीड्स, लाइक ये सारी चीजें पूरी हो जाती हैं और अब इंसान सोचता है कि एक्चुअली मैं लाइफ में क्या करना चाहता हूँ, मैं उसको करूँ, राइट। फॉर एग्जाम्पल अगर आपने देखा हो कि काफी सारे लोग सालों जॉब करने के बाद जब रिटायरमेंट की एज पे आ जाते हैं, वहां लोग पढ़ने बैठ जाते हैं, मतलब लोग कुछ और डिग्रीज पढ़ते हैं, बिकॉज दे वांटेड टू बी मोर एजुकेटेड, वो चाहते थे कि मतलब साथ साथ उनकी और क्वालिफिकेशन बढ़े, पर उनको टाइम नहीं मिला, वो नहीं कर पाए। पर अब जब टाइम है उनके पास, जब उनके पास पैसे की कोई कमी नहीं है, जब उनकी सारी नीड्स पूरी हो गई, फैमिली की सिक्योरिटी, अपनी सिक्योरिटी सब है, नाउ दे वॉन्ट टू स्टडी। ऐसे आपने बहुत सारे एग्जाम्पल्स देखे होंगे जो लोग एक इंडस्ट्री से दूसरी इंडस्ट्री मूव कर जाते हैं सेल्फ एक्चुअलाइजेशन स्टेज पे, या लोग सब कुछ छोड़ छाड़ के कुछ क्रिएटिव सा, कुछ आर्टिस्टिक सा करना शुरू कर देते हैं, राइट। सो ऑल दीज नीड्स यू हैव टू, सो दीज आर द पार्ट ऑफ द मैस्लो हायरार्की। सो व्हेन यू मोटिवेट समबडी, देन यू विल हैव टू आइडेंटिफाई कि भाई इसकी कौन सी भी नीड्स है जो पूरी, जिस पे वो है, नेक्स्ट स्टेज क्या है, देन उस हिसाब से आप अपना जो भी उनको ऑफर कर रहे हो, जॉब दे रहे हो, सैलरी ऑफर दे रहे हो, या साथ में कोई फैसिलिटीज दे रहे हो, पर्स दे रहे हो, आपको वो डिफाइन करने होंगे या वो डिसाइड करने होंगे, ठीक है। क्लियर गाइस? गाइस क्लियर? यस मैम। एनी क्वेश्चन हियर? बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत इंटरेस्टिंग भी है ये आपका मैस्लो। एनी क्वेश्चन? किसी को पूछता हूँ कुछ? नहीं मैम, थियोरी चल रहा है ना। हाँ? नहीं नहीं मैम, ये तो एक्चुअली थियोरी है ना। हाँ ओके, ठीक है। पर थियोरी में भी अगर आप देखोगे ना, बहुत इम्पोर्टेंट और बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक पे बात कर रहे हैं हम लोग। यस यस यस, ठीक है, आगे चलें। यस मैम। नेक्स्ट हमारी जो एक थ्योरी आती है, विच इज नोन एज टू फैक्टर थ्योरी। टू फैक्टर थ्योरी, ओके, ये आपकी हर्ज़बर्ग की थ्योरी है। टू फैक्टर थ्योरी, हर्ज़बर्ग ने बोला था कि कभी भी अगर आप किसी जॉब के फैक्टर्स को डिवाइड करोगे तो दो फैक्टर्स में डिवाइड करोगे, एक आपका हाइजीन फैक्टर्स और दूसरा आता है मोटिवेशनल फैक्टर्स। हाइजीन फैक्टर्स क्या बोलता है? हाइजीन फैक्टर्स बोलता है कि आपको ये सारी चीजें बहुत ध्यान से डिसाइड करनी पड़ेंगी, जैसे कि आपका पे क्या होगा, कंपनी पॉलिसीज, आपकी वर्किंग कंडीशन कैसी दे रही हो, स्टेटस क्या है, आपके इंटरपर्सनल रिलेशंस कैसे हैं, जॉब सिक्योरिटीज हैं, ये सारी चीजों को हम हाइजीन फैक्टर्स में दिखाते हैं। दूसरा अगर हम देखते हैं कि भैया सेटिस्फेक्शन लेवल या डिसटिस्फेक्शन लेवल चेक करने के लिए जो दूसरा इंपॉर्टेंट फैक्टर रहता है वो मोटिवेशन फैक्टर, कि आपके एम्प्लॉय को कितना सेंस ऑफ बिलोंगिंगनेस है इस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, क्या रिकॉग्निशन मिलता है, क्या ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज दिख रही है, और उस जो वो काम को कर रहे हैं वो उसके लिए कितना मीनिंगफुल है, वो कितना कनेक्टेड है एम्प्लॉय जो है ऑर्गेनाइजेशन के साथ, इन टर्म्स ऑफ नोइंग कि भाई ये जो लोग हैं जो काम कर रहे हैं या मैं जो काम कर रहा हूँ, मैं कितना इंपॉर्टेंट हूँ अपने ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव को मीट कराने के लिए, ठीक है। सो जब भी अगर आप कोई आप मोटिवेशन फैक्टर की बात करते हो जिसमें आप ये देखते हो कि मेरे एम्प्लॉय सेटिस्फाई होंगे या डिससेटिस्फाई होंगे, तो उसमें टू इंपॉर्टेंट फैक्टर्स को हमें मोटा मोटा कैटेगरीज देखनी है, विच इज हाइजीन फैक्टर्स एंड मोटिवेशन फैक्टर्स, ठीक है। अब एक लास्ट समय थ्योरी पढ़ेंगे, थ्योरी आपकी आती है थ्योरी एक्स एंड थ्योरी वाई। अगेन ये तीनों थ्योरीज बहुत इंपॉर्टेंट है, एक्स वाई भी बहुत है, और एक्स वाई पे क्वेश्चन मिलेगा ही मिलेगा। ओके,
थ्योरी एक्स और थ्योरी वाई। तो थ्योरी एक्स बोलती है कि भाई लोग जो है ना वो खुद काम करने में इंटरेस्टेड नहीं होते, उनको आपको फोर्स करना पड़ेगा, उनको कंपेल करना पड़ेगा, उनको एक वार्निंग देनी पड़ेगी, उनके साथ आपको बहुत स्ट्रिक्टली बिहेव करना पड़ेगा, राइट। लोग जल्दी चेंज नहीं होंगे, उनको एडेप्शन की बहुत जरूरत है। पर थ्योरी वाई बोलती है कि नई एम्प्लॉयज बहुत, जो थ्योरी वाई ना बहुत रिलैक्सिंग और नॉर्मल थ्योरी है, वो बोलते हैं कि नहीं, लोग खुद मेंटल एफर्ट्स डालते हैं, लोगों को अपनी जॉब में काम करना खुद ही अच्छा लगता है, वो लोग रिस्पॉन्सिबल होते हैं और हमें उनको किसी कंट्रोल या किसी फोर्स की जरूरत नहीं है, कोई वो लोग सेल्फ डायरेक्शन और सेल्फ कंट्रोल से काम करने लग जाते हैं, राइट। उनको थ्योरी वाई को लगता है कि भाई एम्प्लॉयज के पास अपनी स्किल्स एंड कैपेबिलिटीज रहती हैं जिसे वो फुली यूटिलाइज करेंगे, इनोवेटिव आइडियाज निकालेंगे, तो इसमें हमें बहुत नेगेटिव तरीके से अपने एम्प्लॉयज को ट्रीट करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो दो तरह की थ्योरीज होती है जनरली, थ्योरी एक्स और थ्योरी, और ये मैकग्रेगर ने दी थी थ्योरी, ठीक है, बिहेवियर एस्पेक्ट्स के ऊपर, ह्यूमन बिहेवियर एस्पेक्ट्स के ऊपर, कि भाई एक तो थ्योरी नेगेटिव थ्योरी एक्स और जो पॉजिटिव है वो थ्योरी वाई है, ठीक है। क्लियर गाइस? यस मैम। ऑल क्लियर है? ठीक है, हमने ये टॉपिक पढ़ा था कोऑर्डिनेशन? नो मैम, नहीं पढ़ा। कोऑर्डिनेशन करके मैं कंट्रोलिंग बता देती हूँ और फिर हम माइंड अप करेंगे। कोऑर्डिनेशन बेसिकली हम लोग जब कोऑर्डिनेशन की बात करते हैं, कोऑर्डिनेशन का मतलब क्या है कि जो ग्रुप एक्टिविटीज हैं या ग्रुप्स हैं या लोग हैं, डिपार्टमेंट्स हैं या इंडिविजुअल्स हैं, उनमें आपस में हार्मनी लाना, मतलब एक ही यूनिटी ऑफ एक्शन के साथ वो एक अपने कॉमन गोल को अचीव करना ही कोऑर्डिनेशन होता है। एक आप करेगा इंटरनल कोऑर्डिनेशन जो बिटवीन पर्सन्स डिपार्टमेंट्स रहेगा, एक हॉरिजॉन्टल है जो इंडिविजुअल डिपार्टमेंट के सेम लेवल पे जो है लोग उन लोगों में आपस में जो कोऑर्डिनेशन होता है विच इज नोन एज हॉरिजॉन्टल। एक्सटर्नल कोऑर्डिनेशन क्या रहेगा, जहाँ पे आप लोगों से, बाहर वाले लोगों से, कस्टमर से, इन्वेस्टर से, सप्लायर से, इन्वेस्टर से, इनके साथ जब आप कोऑर्डिनेट कर रहे हो, विच दैट इज नोन एज एक्सटर्नल कोऑर्डिनेशन। अच्छा, अभी के लास्ट हमारा पार्ट रह गया था फंक्शंस का, कंट्रोल। तो कंट्रोल मैंने आपको बताया था कि जब भी कंट्रोल की बात करते हैं हम, हमारे क्या स्टैंडर्ड्स हैं, उसके बेसिस पे क्या हमारी परफॉर्मेंस आई है, उसको मेजर करना ही हमारा कंट्रोलिंग होता है ना। जैसे मैंने बताया था भाई एक ग्लास पानी का भरना है पूरा, तो पूरा भरना ही एक पैरामीटर है, पूरे से कम होता है या आधा होता है, पूरा नहीं होता, पूरे से थोड़ा कम होता है, तो वो जो भरना हो गया वो आपका वेरिएंस दिला रहा है, मतलब आपके काम में कमी है, ठीक है। अब कंट्रोलिंग का वैसे ही देखो, अब उसी तरीके से जो हमने पैरामीटर तैयार किया पानी के ग्लास का, वो हम यहाँ पर प्रोसेस में देखते हैं। सबसे पहले हम लोग अपने स्टैंडर्ड्स को एस्टैब्लिश करेंगे कि भाई किस तरह के स्टैंडर्ड होने चाहिए, किस तरह का परफॉर्मेंस होना चाहिए, हम उसको माप तोल बनाते हैं, उसका मेजरमेंट्स बनाते हैं, ठीक है। तो पहले हमने स्टैंडर्ड बनाए, फिर स्टैंडर्ड के हिसाब से मेजर किया, जैसे मैंने बोला ना एक पूरा ग्लास पानी का, तो पूरा इज माई स्टैंडर्ड, अब जो मेरा भरा है वो मेरा मेजरमेंट है। फिर उसके बाद उसकी परफॉर्मेंस को कंपेयर करेंगे और कंपेयर करके देखेंगे कि अगर कोई किसी तरह के वेरिएशंस हैं, अगर किसी तरह के कोई गैप्स हैं, तो उसको कैसे हम लोग डिटेक्ट करें और उसको कैसे हम लोग करेक्ट करें। तो ये मेरा जो पूरा पूरा प्रोसेस रहेगा, दैट विल बी योर कंट्रोलिंग प्रोसेस। हम कैसे कंट्रोल करेंगे, तो पुरानी टेक्निक्स की बात करें तो हम लोग रिटन इंस्ट्रक्शन, डिसिप्लिनरी एक्शन लेना, चार्ट्स बना के रखना, मैनुअल्स बना के रखना, प्लान्स एंड पॉलिसीज बना के रखना, ये सारे मेरी पुरानी टेक्निक थी। अब जो नई टेक्निक्स की बात करिए, उसमें हम लोग ऑडिट्स लेना, MIS बनाना, जीरो बेस बजटिंग, पर CPM और ROI, ये सारी चीजें हमारी मॉडर्न टेक्निक्स के अंदर आ जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक एथिक्स में आ जाता है, वो नेक्स्ट क्लास में करेंगे, ठीक है गाइस। तो अभी ये आपका ये कंट्रोलिंग क्लियर है सबको? यस मैम। ठीक है, एनी क्वेश्चन, एनी डाउट सो फार? एनी डाउट गाइस? ओके सो देन गुड टू क्लोज।
Yes, ma'am. Ma'am, yes, please send notes of what we did today. This file. ठीक है चलो मैं आपको आज रात तक भिजवाती हूँ ये file. ठीक है मैं थोड़ा सा एक बार इसको go through कर लूँ. Okay, ma'am. ठीक है.